Thank you, Jesus. Thank you, Yahweh. Rabarabara kataka namaraka siyandu goboro koso. Lahes kurba kashake namaraka. Atkin barrakele rabia kum rakala raha siyanduro. Azgir bekele raha hadent kabaraka. Adent karbaha shahent karbaraka laraha. Lahet kurbahu hupam baraka laraha siyanduro. Azgir bakashake namaraka siyanduro. Adin the Gabarra Kalaraha, Hade Dina Rabaha Ahedkin Baraka Shakera Bagasi Andura Lehet Kur Baraka Laraha, Hale Ribia Luraha, Hale Rikere Kelerahasa Lahalahela Heketikena Manakalaraha, Hade Dina Marak Ade Dina Maraka, Shalara Baga, Hade Dina Marasi Anduro Ahed Kan Baraha, Leria Rura Kalarahasi, Lerabia Kumnakahasa Les Gurbara Sharabagasia Kum Dagalarasa Mere Parmeshwar Mere Mahan Yehova Tu Dayaka Sagar Hai Tu Mukti Ka Data Hai Tu Srushti Ka Nirman Karta Hai Tere Abhishek Ke Liye Main Tujhe Dhanyavad Karti Hu Tere Pavitrata Ke Liye Main Tujhe Dhanyavad Karti Hu Tere Yogyata Ke Liye Main Tujhe Dhanyavad Karti Hu तेरी बढ़ाई के लिए तेरी भलाइयों के लिए मैं तुझे याद करती हूँ मैं तुझे स्मरण करती हूँ तूने मेरे रास्ते बदल दिए हैं तूने मेरे मार्ग सीधे किए हैं तूने मेरे सोचों को बदल दिया है तूने मेरे हृदय की रक्षा की है तूने मेरे अंदर तेरे वचन को भरा है तूने मेरे सृष्टि की रक्षा की है तूने मेरे अंदर बाहर तेरे काम तेरे अद्भुत काम मेरे जिंदगी में तूने किए हैं Hallelujah, Father God. O Rabba Khatika Namaraka Siyanduru Riddana Namase Zegeberegediga Namaraka Shagarebegediga Namaraka Siyanduru Hum Jidhar Parmeshwar Apne Man Ke Saath Apne Zindagi Ko Chale Hai Jidhar Parmeshwar Tera Vachan Kehta Hai Tu Apne Samaj Ka Sahara Nahi Lena Aur Humne Apne Samaj Ka Sahara Liya Hai Humko Maaf Kar Parmeshwar Rababa Katika Namarakasi and Rurudana Namasail Rabaha Shagere Begadiga Namarakasta Latin can Barakala Rahaha de Dina Marasi and Duru Azege Beregadiga Namarakashanda Hasi and Duruko Bosolo Rubuhu Hade Dina Rabaha Hade Dika Namarakataka Namarakashage Namarakasi and Duru Ahatkin Berekela Rabia Kumnaka Hasi Andra Lat Gor Boroko Bohu Borokola Rahasekere Begadiga Namarakashanda Hasta Tu Hamara Parmeshwar Hai Tu Hamara Jivit Parmeshwar Hai Tu Hamara Zinda Khuda Hai Tu Yehova Hai Hallelujah Tu Israel Ka Parmeshwar Hai O Shaba Pakatika Namarakasi Lerebehe Zegebere Radia Tun Kilbara Lehetkin bara, lehet korba shanda hasiyan koboro, lehet korbo boboro bobo kotin kin kin berre, bahat kin be ilkara, sil roboho, lehet dono lara, rahit kin bir eshkara bakasti, lehet kon boho hatin kin kin bohut kin bara shahat kin berre, ehza goboro ko lehero, ऐसो उसको उसकील रा लहर को बहो का तीन किन किन भर रहे ऐह तो गोबर रखो बहा बहा रखा लरहा धन्यवाद करते हैं परमेश्वर थैंक यू जीसस हम न्यायियों की पुस्तक निकालेंगे उसमें 15 अध्याय को निकालेंगे और 14 वचन से हम पढ़ेंगे वह लही तक आ गया तो पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा और उसकी बाहों की रस्सियां आग में जले हुए सन के समान हो गई और उसके हाथों के बंधन मानो गल कर टूट पड़े थैंक यू जीसस इसके पहले के वचन को भी हम ये वचन को समझने के लिए इसके पहले के वचन में क्या लिखा था कैसे क्या उसके हाथों के ऊपर रस्सियां आई ये सब कुछ हम पहले से देखेंगे ओके 15th वचन परंतु कुछ दिनों बाद 15th अध्याय परंतु कुछ दिनों बाद
गेहूं की कटनी के दिनों में शिमशोन बकरी का एक बच्चा लेकर अपनी पत्नी से मिलने ससुराल गया और कहा, मैं अपनी पत्नी के पास कोठरी में जाऊंगा। परंतु उसके ससुर ने उसे भीतर जाने से रोका और उसके ससुर ने कहा, मैं सचमुच यह जानता था कि तू उससे बैर ही रखता है, इसलिए मैंने उसका तेरे संगी से विवाह कर दिया। क्या उसकी छोटी बहन उससे सुंदर नहीं है? उसके बदले उसी से विवाह कर ले। शिमशोन ने उन लोगों से कहा, अब चाहे मैं पलिश्तियों की हानि भी करूं तो भी उनके विषय मैं निर्दोष ठहरूंगा। ओके, अंडरलाइन करना इसको। और ये हो गया शिमशोन का डायलॉग। ओके, अब चाहे मैं पलिश्तियों की हानि भी करूं तो भी उनके विषय में निर्दोष ही ठहरूंगा। ये हो गया आपका ठोकर खाने का जगह। ओके, क्या किया था? 14th अध्याय से देखेंगे। शिमशोन तिम्ना को गया और तिम्ना में एक पलिश्ती स्त्री को देखा। तब उसने जाकर अपने माता पिता से कहा, तिम्ना में मैंने एक पलिश्ती स्त्री को देखा है, अतः अब तुम उससे मेरा विवाह करा दो। उसके माता पिता ने उससे कहा, क्या तेरे भाइयों की बेटियों में या हमारे सब लोगों में कोई स्त्री नहीं कि तो खतनाहीन पलिश्तियों में की स्त्री से विवाह करना चाहता है? शिमशोन ने अपने पिता से कहा, उसी से मेरा विवाह करा दे, क्योंकि मुझे वही अच्छी लगती है। ओके, क्या प्रॉब्लम था तिम्ना का लड़की में, वो जिस जो उसको पसंद आया था, क्या प्रॉब्लम था उसके अंदर? ओके, हम देखेंगे उसके बारे में। हम आदम से शुरू करेंगे क्योंकि हमको ये सारा चीज़ परमेश्वर कुछ दिखाना चाहता है, हमको वो सीखना है, हमारे अंदर वो भर के लेना है। ओके, हम आदम से देखेंगे कि अगर हम उत्पत्ति के 5 अध्याय में जाएंगे तो आदम की वंशावली दी है। ठीक है, आदम के बारे में परमेश्वर ने जो शुरुआत किया था, आबेल और काइन का सृष्टि उसके अंदर से पहला शुरू हो गया। और काइन के बारे में ना आदम का वंशावली ऐसा 5th अध्याय में दिया है, लेकिन काइन के विषय में इसके अंदर नहीं दिया है। ओके, तो काइन का वंश जो आपको पढ़ना रहेगा ना, तो काइन का वंश आपको उत्पत्ति के 4th अध्याय में 16 में मिलता है, हम लोग पढ़ेंगे वो। तब काइन यहोवा के सम्मुख से निकल गया और नोद नामक देश में जो अदन के पूर्व की ओर है रहने लगा। अब हमेशा ध्यान रखो, हम लोग बोलते हैं ना अदन बगीचा, अदन बगीचा, अदन बगीचा। अदन बगीचे का नाम नहीं है, अदन जगह का नाम है, और बगीचा उस अदन जो जगह था उसके पूर्व में बनाया हुआ था, ईस्टवर्ड में। ओके, तो इसके लिए आप देखेंगे ना तो उस जगह की खासियत बताई है परमेश्वर ने। आप देखो दूसरे अध्याय में जाकर देखो, आपको खासियत दिखाई देगी वहाँ पर। दूसरे अध्याय, यो आकाश और पृथ्वी और उनकी सारी सेना का बनाना समान। हो गया, समाप्त हो गया, और परमेश्वर ने अपना काम जिसे वह करता था 7वें दिन समाप्त किया, और उसने अपने किए हुए सारे काम से 7वें दिन विश्राम किया। और परमेश्वर ने 7वें दिन को आशीष दी और पवित्र ठहराया, क्योंकि उसमें उसने सृष्टि की रचना के अपने सारे काम से विश्राम लिया। आकाश और पृथ्वी की उत्पत्ति का वृत्तांत यह है
कि जब वे उत्पन्न हुए अर्थात जिस दिन यहोवा परमेश्वर ने पृथ्वी और आकाश को बनाया, तब मैदान का कोई पौधा भूमि पर न था और न मैदान का कोई छोटा पेड़ उगा था, क्योंकि यहोवा परमेश्वर ने पृथ्वी पर जल नहीं बरसाया था और भूमि पर खेती करने के लिए मनुष्य भी नहीं था। ओके, तो परमेश्वर ने मनुष्य को खेती करने के लिए और रोक के रखा था कि अब जब खेती करने का समय आएगा तो मनुष्य की जरूरत है। प्री प्लान्ड है परमेश्वर के पास। ओके, प्री प्लानिंग से आप देखिए 6 वचन, तो भी कोहरा पृथ्वी से उठता था जिससे सारी भूमि सींच जाती थी। तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को भूमि की मिट्टी से रचा और उसके नथनों में जीवन का श्वास फूंक दिया और आदम जीवित प्राणी बन गया। और यहोवा परमेश्वर ने पूर्व की ओर अदन में, आया समझ में आपको? हाँ, अंडरलाइन करो इसको। ये परमेश्वर ने मेंशन किया हुआ अर्थ के ऊपर, ये एक प्लेस है अदन, और फिर उसके ईस्ट साइड में, पूर्व के साइड में क्या रखा था परमेश्वर ने, उसकी डायरेक्शन कौन सी ली परमेश्वर ने, जो प्लेस था एडन उसका ईस्ट साइड, पूर्व साइड उसने लिया और उस साइड में उसने एक गार्डन तैयार किया। ठीक है, और वहाँ आदन को जिसे उसने रचा था रख दिया। और यहोवा परमेश्वर ने भूमि से सब भांति के वृक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं उगाए, और वाटिका के बीच में जीवन के वृक्ष को और भले या बुरे के ज्ञान के वृक्ष को भी लगाया। तो इसके पहले वाले वचन में आपने क्या देखा था कि वहाँ पे परमेश्वर ने पौधे भूमि पर नहीं उगने दिया, है ना, क्योंकि उसको चलाने के लिए जो चाहिए था वो मनुष्य का जरूरत था। ओके, उसकी खेती करने के लिए जो जरूरत थी वो मनुष्य की जरूरत थी, इसके लिए उसने कुछ उगाया हुआ नहीं था। अब ये बोल रहा है यहाँ पर उसने वो उगाए हुए रखे हैं। ओके, अब देखो, उन वाटिका को सींचने के लिए एक महानदी अदन से निकली, वहाँ से आगे बहकर 4 धाराओं में बट गई। देखो, जब उस वाटिका को सींचने के लिए, तो अब ये जो 4 नदी के बारे में लिखा है, वो नदी 4 धाराएं बन गई वो अलग बात है, लेकिन इस वाटिका को सींचने के लिए एक महानदी निकली। ओके, तो वो महानदी अदन से निकली। अदन इम्पॉर्टेंट प्लेस है जिसके अंदर से गार्डन को पानी मिलने के लिए उसके अंदर से महानदी का शुरुआत हुआ। अदन के जगह में से महानदी का शुरुआत हुआ, और वो किसके फायदे के लिए हुआ था, वो गार्डन को वाटरिंग करने के लिए, पानी सिंचन देने के लिए, इसके लिए वो रिलीज किया गया था, वो स्रोत रिलीज किया था परमेश्वर ने। ओके, वो स्रोत का रूट किधर रखा परमेश्वर ने, वो प्लेस में रखा, उस प्लेस का नाम क्या है, एदन। क्लियर, तो एदन गार्डन नहीं है, गार्डन का नाम एदन नहीं है, एदन जगह का नाम है। और एदन को 4 डायरेक्शन से, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, वो डायरेक्शन में परमेश्वर ने ईस्ट डायरेक्शन में, पूर्व डायरेक्शन में गार्डन बनाया, उस प्लेस में, एदन प्लेस में, ईस्ट डायरेक्शन में, पूर्व साइड में उसने गार्डन बनाया। उस गार्डन को उसने कोई नाम नहीं दिया है, जस्ट गार्डन बनाया उसने। ओके, और उसमें मनुष्य को रख दिया है। ओके, तो उसका जिंदगी का शुरुआत, मनुष्य के जिंदगी का शुरुआत किस लिए किया था परमेश्वर ने, खेती करने के लिए। ओके, ये तो बात क्लियर हो गया आपको। अभी यहाँ पर लिखा है ओपनली परमेश्वर ने कि उसने ये 5-6-7 वचन आप पढ़ते हैं, तो उसने लिखा है क्लियरली कि उसको गार्डन करने के लिए, उसकी भूमि की देखरेख करने के लिए, पौधे जब उगेंगे तो उसकी मशागत करने के लिए उसको कोई तो इंसान की ज़रूरत थी। तो ऑक्यूपेशन के लिए, एग्रीकल्चर का काम, जो काम करने के लिए परमेश्वर ने बोला था, वो किसके लिए बोला था,
मनुष्य के लिए, ओके okay? जीव जंतु कोई नहीं करते हैं, ये मनुष्य के काम है एग्रीकल्चर, ओके okay? और फिर डोमिनियन करने के लिए उसने किसके ऊपर डोमिनियन करो बोला, सारे जीव जंतुओं के ऊपर डोमिनियन करो, आया समझ में? उसने पेड़ पौधों के ऊपर डोमिनियन करो ऐसे नहीं बोला, उसने जीव जंतुओं के ऊपर डोमिनियन करो ऐसा बोला था उत्पत्ति के पहले अध्याय के 26 में, और अभी ये दूसरे अध्याय के जो 6 वचन में, 5th वचन में है कि भूमि पर खेती करने के लिए मनुष्य भी नहीं था। तो अभी ये खेती करने का जरूरत जो है, एग्रीकल्चर जो है, इसके ऊपर क्या करना है, भूमि के ऊपर क्या करना है, मनुष्य ने एग्रीकल्चर करना है, मशागत करना है, उसकी उपज को निकालना है, उसके उपज का फायदा लेना है। अब ये सब उपज लेने के लिए उसको पानी की जरूरत है, वो गार्डन के लिए जो कुछ भी अब होने वाला है वो पानी के द्वारा होने वाला है, ओके okay? तो ये सारा रचना आपको समझ में आना चाहिए कि पानी हमारे खतरे के लिए नहीं है, पानी हमारे कोई भी प्रॉब्लम्स के लिए नहीं है, पानी हमको फायदे के लिए है। तो हम लोगों को परमेश्वर से बोलना है, हमको बस इतना ही देना, इतना ही करना, इतना ही चाहिए, नहीं तो ओवरफ्लो हो जाता है, हम लोगों को प्रॉब्लम आ जाता है, आप हमारी सहायता करो, हमको ये प्रेयर में यूज करने का शब्द है माई फ्रेंड्स, ओके okay? ये परमेश्वर का प्रॉपर्टी है पानी, ओके okay? जहां पर कम होता है पानी हमको प्रेयर करके मांगना है। अब ये अदन के प्लेस में एक न्यू स्रोत परमेश्वर ने पानी का स्टार्ट किया था, उसकी जरूरत थी, वो जो गार्डन बनाया है उसको पानी मिलना है, ओके okay? तो परमेश्वर कहीं पर भी पानी को निर्माण कर सकता है, ये सीक्रेट पावर आपको परमेश्वर कर सकता है, ये आपके भरोसे के अंदर, आपके विचारों के अंदर मेडिटेट होने की जरूरत है, ओके okay? अगर आपको कभी भी ये पावर को यूज करने का कोई कारण नहीं मिल रहा है, आपको डाउट लग रहा है, तो फिर आप इधर आके ये वचन को पढ़ने का, दूसरा अध्याय में, ओके okay? कि ये देखो यहाँ पे महानदी नहीं था अदन में, अदन की जगह में यहाँ पे महानदी को क्रिएट किया गया। तो आप भी बोल सकते हैं, परमेश्वर हमारे लिए क्रिएट करो, ओके okay? हमारे लिए ये स्रोत क्रिएट करो। हाँ, ये आपको मांगने वाला जगह बता रही हूँ मैं, ये जगह से आप मांग सकते हैं, परमेश्वर क्रिएट करके देगा आपको, विश्वास रखना है परमेश्वर करके देता है, ओके okay? तो आपको आगे क्या दिखा रहे हैं यहाँ पर, महानदी को फिर बाद में वो कैसे गई, देखो वाटिका को सींचने के लिए एक महानदी अदन में से निकली, वहां से आगे बहकर 4 धाराओं में बट गई, मतलब वो वाटिका के फायदे के लिए निकली, लेकिन उधर से फिर वो वाटिका से आगे चलकर उसका फ्लो तो आगे निकल जाना चाहिए ना, वो कहाँ रुकेगा, है ना? तो वो आगे बढ़ाने के लिए उसको 4 डायरेक्शंस और दे दिया, उसका 4 रोडवेज तैयार कर दिया। वो 4 रोडवेज में एक कौन सा था, पहली धारा का नाम पिशोन है, यह वही है जो हवीला नाम के सारे देश को जहाँ सोना मिलता है घेरे हुए है। आपको समझ में आ रहा है ये बात, जब गार्डन बनाया गया था तब भी प्लेसेस के नेम्स अवेलेबल थे, ओके okay? तो प्लेसेस के नेम्स पहले, मनुष्य की सृष्टि के पहले से ही वहाँ पर प्लेसेस के नेम्स लगे पड़े हैं। आपको ये सृष्टि, ये रचना समझ में आना चाहिए कि पृथ्वी के प्लेसेस ऑलरेडी परमेश्वर ने ऑलरेडी उसके नेम्स लगाए हुए रखे हुए, और उस प्लेसेस के ऊपर एक गार्डन बनाया, उस गार्डन में परमेश्वर ने आदम को रखा, और वहां से फिर हमारी मनुष्य की सृष्टि हुई है। तो प्लेसेस उससे भी पहले है, मनुष्य के शुरू होने से भी पहले है प्लेसेस, समझ में आया आपको? तो ये आपका पहचानने के लिए, आपको ये सीक्रेट एरिया ऑफ लाइफ, आपको ये मालूम नहीं है, आपको लगता है ये अभी है, अभी हम लोग जब सृष्टि हुए तो हमने ऐसे ऐसे उसको यूज करना स्टार्ट किया, नहीं, प्लेसेस हम सृष्टि होने के पहले अदन था, अदन का प्लेस था, ओके okay? वो प्लेस के जगह मनुष्य की सृष्टि होने से पहले गार्डन
बनाया गया और मनुष्य की सृष्टि करके फिर उसके अंदर वो रखा गया मनुष्य को। फिर उसके बाद आबेल और काइन की शुरुआत, फिर उसके बाद हम सब की शुरुआत। ये सारा चीज आप इस सीक्वेंस देखेंगे तो मनुष्य का शुरुआत के पहले ही जमीनों के टुकड़ों के नाम रखे गए थे। एक नाम था अदेन, ओके? और परमेश्वर ने फोर डायरेक्शंस भी मनुष्य के सृष्टि होने से पहले ही नेम्स रखे हुए थे, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, और वो फोर डायरेक्शंस के अनुसार वो काम भी करता था। उसने चार डायरेक्शन में से स्पेसिफिक ईस्ट को पकड़ लिया, पूर्व दिशा को पकड़ लिया गार्डन को क्रिएट करने के लिए, ओके? तो आपको ये अब एक नया नाम मिल रहा है आपको, हवेला, ओके? हवेला नाम कैसा आया? उस जगह के जो जरूरत थी, उस नदी का एक रोड उस जगह से होकर जाना है, कैसा गया? वह यह वही है जो हवेला नाम के सारे देश को, जहाँ सोना मिलता है, घेरे हुए है। अब आपको समझ में आया, घेरे हुए है यानी चारों ओर से वो पानी के बीच में वाला वो स्थान है हवेला, ओके? तो ये पानी उसको पूरी तरह से ओवरटेक करके नहीं गया, उसके जगह को ऊंचे पर रखा और उसके जगह के चारों ओर से वो पानी बहकर निकल गया। तो फिर ये नाम वाला कौन सा है? पिशोन नाम की वो नदी है जहाँ से वो हवेला को घेर के निकल जाता है आगे, ओके? उसकी खासियत भी दी है यहाँ पर। उसकी खासियत क्या है? उस जगह की वहाँ पे चोखा सोना मिलता है, ओके? उस देश का सोना चोखा होता है, वहाँ मोती और सुलेमानी पत्थर भी मिलते हैं। दूसरी नदी का नाम गिहोन है, यह वही है वो जो कोश के सारे देश को घेरे हुए है। तो दूसरी नदी का नाम कौन सा है? गिहोन, ओके? गिहोन यह वही है जो कोश के सारे देश को घेरे हुए है। दोबारा जमीन है और उसके चारों ओर से ये पानी पकड़ा हुआ है, ओके? रास्ता लिया है। और तीसरी नदी का नाम हिद्देकेल है, यह वही है जो अश्शूर के पूर्व की ओर बहती है। और चौथी नदी का नाम फरात है। तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को लेकर अदन की वाटिका में रख दिया कि वह उसमें काम करे और उसकी रक्षा करे। रक्षा करे बोला है ना? तो रक्षा करने का क्या जरूरत है ना? जीव जंतु ये सब कुछ तो उसके ही ऑर्डर से चलने वाले हैं, फिर रखवाली किस बात की करनी है? रखवाली किससे किए जाते हैं? चोरी नाशघात करने वाले से बचाया जाता है। तो मनुष्य की सृष्टि करने के बाद चोरी नाशघात करने वाला जो है, उससे परमेश्वर ने आदम को जिम्मेदारी दी, तूने अपनी रखवाली करनी है, तूने ये बगीचे की रखवाली करनी है, तूने इसके बारे में सोचना है कैसे रखवाली करना है, ओके? और यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी, तो वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे का ज्ञान का के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा उसी दिन अवश्य मर जाएगा, ओके? तो अब तो ये बात, फिर यहोवा परमेश्वर ने कहा आदम का अकेला रहना ये सब कुछ ठीक है, हमको जो जरूरी था आदम की शुरुआत का, आबेल और काइन की जो शुरुआत हो गई थी, वो आबेल और काइन की शुरुआत का जो एरिया ऑफ लाइफ हमको जानना था, उसकी जगह कहाँ से थी आदम की, उसका गार्डन कहाँ था, वो कहाँ से शुरू हो गया, उसके बाद परमेश्वर ने सृष्टि कैसा किया, वो सब जो देखते हुए आ रहे हैं हम। उसमें देखो तीसरे अध्याय का पहला वचन में क्या लिखा है, यहोवा परमेश्वर ने जितने बनेले, चौथे अध्याय का पहले वचन, जब आदम अपनी पत्नी हव्वा के पास गया तब उसने गर्भवती होकर कैन को जन्म दिया और कहा मैंने यहोवा की सहायता से पुरुष पाया है, ओके? यहां पर आ गया, अभी कैन को जन्म दिया। तो पहला बेटा जो और आदम और हवा को मिला वो काइन था, ओके? और उसके बाद
उसने उसके भाई अहाबिल को भी जन्म दिया। तो आपको आदम का शुरुआत किधर से हुआ मालूम पड़ा? हवा का तो आपको मालूम है कि उसको फसली में से निकाल के बनाया, और आबिल और काइन के विषय में भी आपको मालूम पड़ता है, काइन पहला बेटा था और हाबिल दूसरा बेटा था, ओके, सेकंड स्टेप में था। फिर हाबिल भेड़ बकरियों को चरवाहा बन गया, परंतु काइन भूमि पर खेती करने वाला किसान बना। अब ये भी दोनों ऑक्यूपेशंस मनुष्य के जाति में नए से इन लोगों ने शुरुआत की है। पहले आदम को वाटिका के अंदर एग्रीकल्चर और डोमिनियन करो, है ना, जीव जंतुओं के ऊपर, तो डोमिनियन करो जीव जंतुओं के ऊपर, तो ये भेड़ बकरियों को चराने का हाबिल ने उठा लिया और एग्रीकल्चर करने का काम काइन ने उठा लिया, ओके। अब इसके बाद आपको देखना है काइन के बारे में जो वंशावली उसके बारे में दिया है वो 16th वचन में दिया है। तब काइन यहोवा के सम्मुख से निकल गया और नोद नामक देश में जो अदन के पूर्व की ओर है रहने लगा। तो अदन के पूर्व की ओर ही तो गार्डन भी था ना, है ना, तो अदन के पूर्व की ओर गार्डन भी था और एक नाम का देश भी था, उसका नाम क्या था, नोद, ओके, उसमें जाके वो रहने लगा। तो काइन का जनरेशन नोद इस देश के अंदर बस गया। जब काइन अपनी पत्नी के पास गया तब वह गर्भवती हुई और उसने हनोक को जन्म दिया। फिर काइन ने एक नगर बसाया और उस नगर का नाम अपने पुत्र के नाम पर हनोक रखा। हनोक से इराद उत्पन्न हुआ और इराद से महुयायल उत्पन्न हुआ और महुयायल से मतुयायल और मतुशायल ये से लमेक उत्पन्न हुआ। लमेक ने दो स्त्रियां ब्याह ली जिनमें से एक का नाम आदा और दूसरी का नाम सिल्ला था। आदा ने याबाल को जन्म दिया, वह तंबुओं में रहना और पशुपालन इन दोनों रीतियों का प्रवर्तक हुआ। अब देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे दोबारा ऑक्यूपेशन मिल गया, है ना, पशुपालन करना और तंबुओं में रहना, ये एक अलग प्रकार का लाइफस्टाइल इनका स्टार्ट हो गया। और उसके भाई का नाम युबाल था, वह वीणा और बांसुरी आदि बाजों के बजाने की सारी रीति का प्रवर्तक हुआ। ये टैलेंट्स, ये स्किल्स जो है ये काइन के अंदर अलग से जनरेशन में आ गया है, और हाबिल के अंदर जो था वो चरवाही का जनरेशन था और वो हाबिल को ख़त्म कर दिया। तो अब ये काइन के जनरेशन में जो आ रहा है टैलेंट्स, उसके बारे में हमको मालूम पड़ रहा है, ठीक है। और सिल्ला ने भी तुबल काइन नामक एक पुत्र को जन्म दिया, वह पीतल और लोहे के सब धार वाले हथियारों का गढ़ने वाला हुआ। तो बल काइन की बहन नामा थी और लेमेक ने अपनी पत्नियों से कहा, हे आदा और हे सिला मेरी सुनो, हे लेमेक की पत्नियों मेरी बात पर कान लगाओ। मैंने एक पुरुष को जो मुझे चोट लगाता था, बहुत डेंजरस एरिया है, ओके, जो मुझे चोट लगाता था, ओके, तो ये एरिया ऑफ लाइफ जो है काइन का ऑफेंस, हर्ट फीलिंग्स, यही शमशोन के बारे में मैंने आपको बताया था, ओके। शमशोन के बारे में आपको मालूम पड़ा कि शमशोन को हर्ट फीलिंग हो गया, उसको ठोकर लग गया, उसका कारण क्या था, यहाँ काइन का ठोकर लगने का कारण क्या था, उसने आबिल की हत्या क्यों की, क्योंकि उसका सेक्रीफाइस स्वीकारा नहीं गया था, ओके। तो हम लोगों का ठोकर का कारण जो रहता है वो हमारे लहू के अंदर जो प्राण है, जिसके अंदर हमारे जनरेशन के इंटरेस्ट पड़े हुए हैं, डिज़ायर्स पड़े हुए हैं, ओके, जिसको हमें परमेश्वर ने कहा वो सब कुछ के लिए मर जाओ, उसको आप जिंदगी मत दो, यानी उसको आप भाव मत दो, उसको इंटरेस्ट में मत लो, उसको आप रिजेक्ट कर दो, उसके साथ कठिन बर्ताव करो, ओके, उसको लताड़ दो, कुचल दो, उसके पीछे नहीं जाना,
ओके, ये सब कुछ हमको बोला गया है। तो फिर ये काइन के अंदर से ये एरिया ऑफ लाइफ जो ब्लड के अंदर का प्राण था, वो एरिया ऑफ लाइफ ने ही हवा को भी बहका दिया। उसके अंदर का वो प्राण क्या बोला उसको कि ये ज्ञान का फल खाना चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ऐसे तो देखने में तो सब कुछ जैसा सर्प ने बोला वैसा ही दिखाई देता है, तो कोई ऐसा कोई नुकसान तो होगा नहीं, होगा तो होगा, फायदा ही होगा। तो उसने उस बात को एंड रिजल्ट को भुला दिया, है ना। तो वॉइड ऑफ काउंसिल, वॉइड ऑफ अंडरस्टैंडिंग, लैक ऑफ वॉइड ऑफ काउंसिल, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग और नॉट कंसिडरिंग लेटर एंड, तीन चीजें हो गया उसके पास। जो समझदारी परमेश्वर ने दिया था उसको उसने तुच्छ जाना, और सर्प ने जो समझदारी दिया था उसको उसने मान लिया, ठीक है। दूसरी बात, उसके पास उस समझदारी के हिसाब में जो आखिरी अंत था वो भी उसने नहीं देखा, ओके। शैतान जो सर्प था वो क्या बता रहा है आखिरी अंत, और परमेश्वर क्या बता रहा है आखिरी अंत, इसके अंदर का फर्क वो समझ नहीं पाई। आया समझ में आपको? तो ये ही कारण होता है मनुष्य का नाश होने का। परमेश्वर के वचन को वो तुच्छ जानता है और बाकी सारे इंस्ट्रक्शंस को वो अच्छा समझता है, लेकिन उसको ये फर्क करना नहीं आता है कि परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस में भी एक अंत है, और जो बाकी सारे इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं उसके अंदर भी एक अंत है। हमको कौन से अंत में बने रहना है, ये जो एरिया ऑफ लाइफ रहता है, इस एरिया ऑफ लाइफ का ही काम है परमेश्वर का आत्मा हमको पकड़ के रखना चाहिए, ओके। परमेश्वर का आत्मा हमको पकड़ के नहीं रखेगा तो उसका एक कारण रहता है, हमारे लहू के अंदर का जो इंटरेस्ट है उसका जोर हमने अपने ही द्वारा ज्यादा रखा है, ओके। लहू के अंदर का जोर हमेशा ज्यादा रहेगा। आया समझ में आपको? वो हमेशा बल चढ़ा के आपको ओवरटेक करने की कोशिश करेगा, ओके। आपकी इच्छा को कब्जा कर लेने की कोशिश करेगा, ओके। इसके लिए परमेश्वर ने कहा पाप नहीं मरा है, तुम पाप के लिए मर गए हैं। परमेश्वर का वचन हमको नए नियम में ऐसा सिखाता है कि हम पाप के लिए मरे हैं, पाप नहीं मरा है। पाप अभी भी हमारे लहू के अंदर है, लेकिन हमको उसको इनकार करना है, हमको उसके बारे में डिटैच हो जाना है, उसके बारे में हमारा इन्फ्लुएंस प्रभाव नहीं होना चाहिए, ओके। उसके कारण हमारी कोई चीजें नहीं बननी चाहिए, उसको हमने नफरत करके हटा देना है, छोड़ देना है, उसकी नहीं मानना है, उसके साथ दुश्मन जैसा व्यवहार करना है। आया समझ में? कैसे दुश्मन जैसा व्यवहार करेंगे? आपको वो लहू का जो एरिया ऑफ लाइफ है प्राण, वो आपको ठोकर दिखाता है, वो आपने नहीं लेना है, ओके। वो आपको कंपेयर करके दिखाता है, आपको नहीं लेना है, ओके। वो आपको दूसरों से अलग एकदम कुछ तो बढ़ा चढ़ा के दिखाता है, नहीं लेना है। आया समझ में आपको? तो ये लहू का प्राण जो है ना, वो तीन चीजों का पीछा करता है। उसके पास अभिलाषाएं हैं, शरीर के लिए अभिलाषाएं हैं, आंखों के लिए और घमेंट के लिए, जीवन के घमेंट की चीजों का वो पीछा करता है। एकदम बेस्ट ड्रेस पहनना है, एकदम बेस्ट लुक्स होना चाहिए, एकदम बेस्ट क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ये सब क्या करता है? आपके शरीर की ऊंचाई को दिखाता है लोगों के सामने, है ना। फिर दूसरा क्या है आपके पास? आंखों की अभिलाषा है, वो मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए, ऐसा मुझे चाहिए, वैसा मुझे चाहिए, जो दिखता है वैसा वैसा आप उसके चपेट में आ जाते हैं, ओके। और शरीर की अभिलाषा जो भी आपको स्टर करता है, जो भी आपके इमोशंस को भाता है, जो भी आपको प्लीज करता है, आपके मन को झुका देता है, इंक्लिनेशन लेकर आता है, ओके, वो सब कुछ आपका शरीर की अभिलाषाएं हैं। तो आपको समझ में आना चाहिए यहाँ पर ये तीनों चीजें आपके लहू के प्राण के अंदर है, ओके। और ये एरिया ऑफ लाइफ को परमेश्वर ने अलग एक प्राण दिया है। वो प्राण के पास क्या है? माइंड, विल, इमोशन, मन, इच्छा, भावना,
ठीक है। ये तीनों क्या करते हैं, आत्मा की ओर से भी लेते हैं और मन के द्वारा, इच्छा के द्वारा और भावनाओं के द्वारा एक्सप्रेस करते हैं, ओके। और शरीर के लहू के अंदर जो प्राण है उसमें से भी वो लेते हैं और मन, इच्छा, भावनाओं में वो प्रकट करके दिखाते हैं, मैनिफेस्ट करके दिखाते हैं, ओके। ये हो गया प्राण के बारे में अलग तरह से, ठीक है। लहू के अंदर वाले प्राण नहीं, ये अलग प्राण, ओके। तो ये प्राण के बारे में परमेश्वर का वचन कहता है कि ये इसके पास जिम्मेदारी दी है मैंने, इसने किसका सुनना है, ओके। इसके लिए 6:3 में बोला है कि तुम, यहोवा कहता है, क्या कहता है, तब यहोवा ने कहा मेरा आत्मा मनुष्य के साथ से सदा विवाद करता न रहेगा, नहीं मैं बहस नहीं करूंगा अभी, ऐसा परमेश्वर बोलता है, क्योंकि वो प्राण जो है वो मूर्खता ही करता है, ओके। वो मुझे तुच्छ ही जानता है, वो मेरी सलाह को मानता नहीं है, वो मेरी सलाह को एकदम रद्दी समझ के छोड़ देता है, कुछ काम का नहीं है, फेंक देने के योग्य, ऐसा मेरे सूचनाओं को वो समझता है। तो मेरा आत्मा तो वही सूचनाएं देगा उसको जो मेरी पसंद का है, और वो नहीं लेना चाहता है मनुष्य, फिर क्या फायदा है मेरा आत्मा उसको देकर, है ना। तो फिर उससे अच्छा फिर जाने दो, तो उसको जो होना है होने दीजिए उसको, वो अपने मर्जी से ही उसका नाश होना है तो होने दो, क्या करेंगे फिर उसके लिए। जब ये परमेश्वर का आत्मा पीछे हट जाता है तब हमारे आत्मिक जीवन के अंदर ठंडापन आने लगता है, ओके। तो ये आत्मिक जीवन का ठंडापन क्यों आने लगता है, क्योंकि हम परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस को प्राप्त नहीं कर रहे, परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस के अनुसार हमको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है रास्ता, और परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस के अनुसार हमारे अंदर कोई भी पैशन नहीं आ रहा है, जलजलाहट नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हो जाता है, फिर परमेश्वर के आत्मा ने हमारे से डिस्कनेक्ट होकर रहना शुरू किया है। आया समझ में, क्या वो चला गया हमारे अंदर से, नहीं। क्यों ऐसा डिस्कनेक्ट होकर रह गया वो, क्योंकि हमने किसको रास्ता दे दिया, लहू के अंदर जो पुकार है प्राण की उसको हमने रास्ता दे दिया। तो परमेश्वर का आत्मा उसके बारे में हमारे प्राण को फाइट नहीं करता है, विवाद नहीं करता है, छोड़ देता है, ओके। फिर उसका परिणाम जब आता है तब हम रोते पीटते ढूंढते ढांढते आ जाते हैं परमेश्वर के पास में, तो वहां पर वो दोबारा हमको गले लगाता है, दोबारा हमको फिर ऊंचा उठने का इंस्ट्रक्शंस देने लगता है, दोबारा हमारी सहायता करने लगता है, दोबारा उसकी ताकत देकर हमको तगड़ा मजबूत बना देता है। और फिर परमेश्वर का वचन कहता है यशुरून की तरह जो अच्छा दूध मक्खन खा के, गाय का दूध, गाय का दही खा के मजबूत तगड़ा हो जाता है और फिर लताड़ने लगता है यहोवा के इंस्ट्रक्शंस को, ओके। तो ये तरह होता है, यशुरून की तरह हमको नहीं बनना है, ठीक है। तो उस तरह से आपको ये सारा इंस्ट्रक्शंस जब मिलता है तो आपको याद रखना है, इससे क्या हो जाता है, हम तगड़े मजबूत बन जाते हैं, हमारे अंदर शांति भरने लगती है, आनंद भरने लगता है, हमारा जी अच्छा रहता है, एकदम मजे में रहता है, कोई परेशानी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, शांति में चल रहा है सब कुछ। फिर उसके बाद हमने परमेश्वर के वचन को वैसे ही भूख और प्यास से पीछा करना छोड़ देते हैं, ओके। वो भूख और प्यास हमको जरूरी नहीं रहता है, क्योंकि हमारे पास सब कुछ अवेलेबल है, अब क्या करना है हमको, परमेश्वर से कुछ मांगने का कुछ बाकी नहीं रहा, ऐसा हमको महसूस होने लगता है। हम फिर ढीले ढीले पड़ते जाते हैं और वहाँ पर शैतान फिर उसके आत्माओं को देना शुरू कर जाता है, और हमारे शरीर के अंदर का लहू का जो प्राण है उसके अंदर के डिज़ायर्स वो उकसाने लगता है, और हम जल्दी जल्दी उसको कैच करने लगते हैं, क्योंकि हमारे अंदर अब परमेश्वर के कोई सहायता की ज़रूरत बाकी नहीं रही, सब कुछ है हमारे पास अभी, फिर क्या है, हमको परमेश्वर की सहायता नहीं चाहिए, तो बाइबल रीडिंग नहीं है, प्रार्थना नहीं है, प्रेज एंड वर्शिप नहीं है, कुछ भी नहीं, आराम चल रहा है, और फिर क्या हो जाता है, आखिरी में जो शैतान को चाहिए वो इंस्ट्रक्शंस हमारे शरीर के लहू में जो प्राण है वो एक्सेप्ट करने लगता है, ओके। और फिर उस दिशा में वो चलना शुरू कर देता है, और फिर वहां पर जब कोई परमेश्वर का वचन लेकर आएगा, देखो देखो ये नहीं करना है, ऐसे बोल रहा है परमेश्वर, ये नहीं करना है, तो भी वो आप तुच्छ जानते हैं, धकेल देते हैं, और फिर आपको जो पसंद आया है वही आप कर लेते हैं,
ओके, और फिर जब विपत्तियां पड़ने लगती है तब परमेश्वर की तरफ भाग कर आना शुरू करते हैं, और फिर आप प्रीचर्स लोगों को, प्रचारकों को, चर्च को, सबको उल्टे जवाब देने लगते हैं, ये क्या फायदा है, ये चर्च में जाते हैं हम, वो जगह जाते हैं, क्या फायदा है, हमारा कुछ फायदा तो नहीं होता, बस हम जा रहे आ रहे। अरे लेकिन आप कहाँ है पहले, हम वो भी तो देखना है ना, है ना? तो हमने किस इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया, वो भी तो कारण है ना हमारे पास, है ना? हमारे बिगड़ने वाले जगहों का कारण वो भी तो है ना, कि हमने शरीर के अंदर का लहू का जो प्राण है उसकी मान ली, और जो परमेश्वर का वचन हमारे पास आ रहा था हमने उसे तुच्छ तुच्छ जानते हुए छोड़ते गए, और जो शरीर की अभिलाषाएं वही पूरी की, फिर आंखों की अभिलाषाएं पूरी की, और फिर जीवन का घमंड पूरा कर लिया, खत्म हो गया बात। अब क्या हो गया, दुष्टता हमारे अंदर प्रवेश कर दिया, है ना? तो ये जगह आपको समझ में आना चाहिए कि परमेश्वर का वचन जैसा हमको बता रहा है वैसा हमको करना है। तो हमारा सबसे पहला शरीर के लहू के अंदर का जो इंस्ट्रक्शन है उसको डिसफॉलो करना है, अनफॉलो करना है। ओके, काइन को डिसफॉलो करने का, अनफॉलो करने का चांस दिया था परमेश्वर ने, है ना? परमेश्वर ने बोला था तेरा चेहरा क्यों ऐसा निराश दिख रहा है, देखो हम पढ़ेंगे उसको 5 वचन, परंतु कैन और उसकी भेंट को परमेश्वर ने ग्रहण न किया। हाँ, परंतु कैन और उसकी भेंट को, कैन को भी ग्रहण नहीं किया और उसकी भेंट को भी ग्रहण नहीं किया। आया समझ में आपको? तो परमेश्वर ने सिर्फ भेंट को डिस्करेज किया ऐसा नहीं था, परमेश्वर ने काइन को भी डिस्करेज किया। यानी काइन के अंदर क्या प्रॉब्लम था, फिर काइन का क्या प्रॉब्लम था? आदम और हवा को क्यों निकाल दिया परमेश्वर ने, अदेन के बगीचे में से बाहर क्यों निकाल दिया? क्योंकि वो परमेश्वर के विरोध उनके रास्ते शुरू हो चुके थे। तो निश्चित है काइन के अंदर भी परमेश्वर के विरोध का रास्ता कोई चालू हो चुका था। आया समझ में आपको? जिसके कारण परमेश्वर उसको लेना नहीं चाहता था, ठीक है? तो काइन को भी उसने रिजेक्ट किया और उसकी भेंट को भी उसने रिजेक्ट किया। ओके, और हाबिल को और हाबिल के भेंट को उसने ग्रहण किया। आया समझ में आपको? तो काइन मनुष्य जाति है, काइन को रिजेक्ट करने का क्या जरूरत है, क्योंकि उसके अंदर का इंस्ट्रक्शंस पोल्यूट हो गया था। ओके, आदम और हवा को रिजेक्ट करने का क्या प्रॉब्लम था परमेश्वर को, उनके इंस्ट्रक्शंस पोल्यूट हो गए थे, उन्होंने पोल्यूटेड करप्टेड इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना शुरू किया था। तो इसका मतलब काइन ने भी पोल्यूटेड करप्टेड इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना स्टार्ट किया था। तो इसका मतलब है परमेश्वर का आत्मा काइन के पास भी चला गया था ये बताने के लिए कि उसको भेंट के वस्तुएं कौन सी लेनी चाहिए, लेकिन काइन ने उसको माना नहीं होगा। जैसा हवा को भी परमेश्वर का वचन इंस्ट्रक्शन के लिए हो चुका था कि ये नहीं खाना है, फिर भी उसने वही किया जो सर्प ने कहा, है ना? तो वो रिबेलियन हो गया, वो जिद्दीपन हो गया, वो हटीलापन हो गया और ढीठ पाप हो गया, है ना? तो परमेश्वर ये इंस्ट्रक्शन का करप्ट होना वो पहचान गया और आबेल और काइन के बीच में काइन को रिजेक्ट कर दिया। ओके, आदम और हवा के साथ में भी वैसे किया, उन दोनों को रिजेक्ट करके अलग कर दिया। ओके, तो हमको ये एरिया ऑफ लाइफ जो है ना, ठोकर खाना या हमको धोखा लग जाना या हमको मन के पसंद नहीं होगा ऐसा कुछ हो जाना, ये एरिया ऑफ लाइफ के अंदर से हमारा क्या हो जाता है, फिर बिटरनेस का जड़ शुरू हो जाता है। ओके, अब हम जाएंगे शिमशोन के बारे में, उसके बारे में देखेंगे ये बिटरनेस का जड़ उसके लाइफ में क्या काम कर गया। न्यायियों की पुस्तक में हम जाएंगे उसका 14 अध्याय से पढ़ेंगे। शिमशोन तिम्ना को गया और तिम्ना में एक पलिश्ती स्त्री को देखा, तब उसने जाकर अपने माता पिता से कहा, तिम्ना में मैंने एक पलिश्ती स्त्री को देखा है, अतः अब तुम उससे मेरा विवाह करा दो। उसके माता पिता ने उससे कहा, क्या तेरे भाइयों के बेटियों में या हमारे सब लोगों में कोई स्त्री नहीं है कि तू खतनाहीन पलिश्तियों में के स्त्री से विवाह करना चाहता है? शिमशोन ने अपने
पिता से कहा, उसी से मेरा विवाह करा दे क्योंकि मुझे वही अच्छी लगती है। तो देखा आपने क्यों परमेश्वर खतना और खतना रहित ऐसा डिफरेंस रखा था, क्योंकि परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस को परमेश्वर उनको उसके आत्मा के द्वारा भर के देता था और उसके द्वारा उनको वो चलाता था। अगर वो वैसा नहीं चलेंगे तो उनके साथ वो कड़ा व्यवहार भी करता था। आया समझ में आपको? उनके साथ वो बिल्कुल पिता ही है उनका, वो उस बच्चों के ऊपर जैसे परमेश्वर पिता की तरह उनके ऊपर चढ़ाई करता था कि ये करना है ये नहीं करना है, देखो ये इंस्ट्रक्शंस है, इसको नहीं छोड़ना, इसको करना है। क्यों परमेश्वर उनको इस तरह से संभाल के लेके जा रहा था खतना किए हुए लोगों को? क्योंकि वो इंस्ट्रक्शंस वैल्यूएबल है, ओके, प्रेशियस इंस्ट्रक्शंस है वो इंस्ट्रक्शंस का जो इंसान चलाया जा रहा है, जनरेशन से उसका, वो जनरेशन का इंस्ट्रक्शंस एक मकसद की तरफ जा रहा है, एक रास्ते की तरफ जा रहा है जो परमेश्वर के अलावा और कोई नहीं जानता है। इसके लिए इंस्ट्रक्शंस को करप्ट अगर होने लगता है तो परमेश्वर उस जगह में पवित्र आत्मा उसको भेजता है बोलने के लिए, देखो नहीं करना नहीं करना नहीं करना, आपको बताते रहता है वो, ओके? लेकिन शिमशोन ने क्या किया, उसने वही लड़की को पसंद किया जिसके पास परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस वाला जनरेशन नहीं था, ओके? तो हमारा शरीर का लहू जो है वो इसी तरह की डिमांड करता है जिसके अंदर परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस का रास्ता नहीं मिलेगा। आया समझ में आपको? हवा ने वो शुरुआत कैसे लिया, उसके मर्जी से लिया, है ना? तो हम भी ये हमारा बिना परमेश्वर वाले इंस्ट्रक्शंस का पीछा हम कैसे कर लेते हैं, हमारे खुद के ही मर्जी के द्वारा हम कर लेते हैं। इसके लिए उत्पत्ति के 6:3 में परमेश्वर ने बोला मनुष्य तो केवल शरीर ही है, उसको कितना भी बताओ तो भी वो जड़ बुद्धि का है, वो समझता ही नहीं है, ओके? और एक जगह तो बहुत जबरदस्त लिखा है कि ऐसा लिखा है कि पक्षी समझते हैं उनके समयों को, घर लौटने के समयों को समझते हैं, पक्षी समझते हैं शाम हो चुकी है घर लौटने की जरूरत है, लेकिन मनुष्य इतना जड़ बुद्धि का है कि वो मेरे समय को पहचानता ही नहीं है, ओके? तो मनुष्य का ये जड़ बुद्धि हमने हवा के तरफ से ही देख लिया कितनी वो जड़ बुद्धि की थी परमेश्वर के बारे में, रिलैक्स्ड थी परमेश्वर के बारे में, वो परमेश्वर मतलब ऐरा गहरा कोई तो है, इस तरह से वो चल रही थी, कुछ नहीं है परमेश्वर है क्या है उसमें, परमेश्वर है क्या प्रॉब्लम है, नहीं प्रॉब्लम होगा आपको जब आप भी परमेश्वर को आसानी से लेंगे तो प्रॉब्लम होगा आपको भी। आया समझ में आपको? तो ये एरिया ऑफ लाइफ परमेश्वर आपको यहाँ आज सिखा रहा है, ठीक है? परमेश्वर को साधारण नहीं समझना, क्योंकि वो साधारण तरीके से हमारे लाइफ के अंदर वो रहता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो हमको कैसे भी चाल चलन करने के लिए छोड़ दिया है, नहीं, वो उसके इंस्ट्रक्शंस के आधार से चलने के लिए हमारी सहायता करता है, हमको उस सहायता के नीचे दबे रहना है। आया समझ में? उसको ढकेल कर अगर आप अपने शरीर के लहू का जो प्राण है उसके पीछे चलने लगेंगे तो वो आप ढिटाई दिखा रहे हैं परमेश्वर को, तो ढिटाई दिखाएंगे तो परमेश्वर भी कुछ नहीं करेगा, वो अंधा गूंगा बहरा होने देगा आपको, क्योंकि उसकी वजह से परमेश्वर का जो विवेक बुद्धि आपके अंदर रखा है वो अशुद्ध हो जाता है, वो आपको गाइड नहीं कर सकता है और उस जगह में से फिर आपको जो गलत दिशाएं हैं उस जगह में भटका दिया जाता है, ओके? तो आपको ये विवेक बुद्धि की शुद्धता कहाँ से आती है? परमेश्वर का वचन इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते रहने से आती है। तो जिम्मेदारी का काम है, आप ये जिम्मेदारी को समझते हुए उठाना है, ये जिम्मेदारी को बचपना होकर चलना मूर्खता की बात है। फिर आप रोते बैठो मेरे लाइफ में ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है ऐसा प्रॉब्लम है वैसा प्रॉब्लम है, कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि परमेश्वर ने भी हवा के ऊपर ऐसा कोई तरीका नहीं लगाया कि चलो फिर भी तुमको मैं अदन बगीचे में रख लेता हूँ, ऐसा नहीं किया, उसने उसका रास्ता काट के अलग कर दिया। आपको भी परमेश्वर उसके जो पोजीशन है आपको देने के लिए उसमें से काट के वो अलग करके रख देगा,
ध्यान रखना ये बात को, आया समझ में आपको? तो आपके चाल चलन को बिगाड़ने के लिए ही शैतान के राज्य में से आपके ऊपर आपके सोच दिए जाते हैं, ताकि वो सोच, वो इंस्ट्रक्शंस आपको मिल जाए जो आपके रास्ते परमेश्वर से काट के अलग कर दिए जाएंगे। आया समझ में? जो परमेश्वर को नहीं भाता है वही रास्ते आपके अंदर शरीर के लहू के अंदर के प्राण डिमांड करता जाएगा, और आपने अगर उसको ले लिया अपने अंदर तो फिर यही आपका कारण बन जाएगा कि वो आप चलने लगेंगे आपके अंदर का इंस्ट्रक्शंस उस जगह से निकल कर, जहां परमेश्वर ने आपको आराम करने के लिए रखा है उस जगह से निकल कर कहां चला जाएगा, जिसमें परेशानियां है उसमें चला जाएगा। और आप कब उसमें चले गए आपको मालूम भी नहीं पड़ेगा। इसके लिए चौथा वचन उत्पत्ति का क्या कहता है, सात वचन, चौथा अध्याय उत्पत्ति का सात वचन क्या कहता है कि पाप दरवाजे में ही खड़ा है। किस समय वो आपको ले लेगा अपने कंट्रोल में, आप नहीं समझ पाएंगे। आया समझ में आपको? अब आगे देखो, लेकिन फिर भी परमेश्वर दयालु है, अभी आपको मालूम पड़ेगा। देखो इसमें से अगर आप उस परिस्थिति में से भी परमेश्वर को पुकारेंगे तो उसके इंस्ट्रक्शंस तब भी आ जाएंगे। ओके, तो ज़रूर पुकारना परमेश्वर को, ये समझ के नहीं बैठना कि अब मुझे कौन निकालेगा इसमें से। ज़रूर परमेश्वर आपकी आवाज़ को उसमें से भी सुनेगा और आपको निकालेगा। ओके, ये हौसला, ये बहुत बड़ा हौसला परमेश्वर हमको देता है। आगे हम पढ़ेंगे फोर्थ वचन, उसके माता पिता ने जानते थे कि यह बात यहोवा की ओर से है कि वह पलिश्तियों के विरुद्ध दांव ढूंढता है। उस समय तो पलिश्ती इसराइल पर प्रभुता करते थे। ओके, तो आपको ये ध्यान रखना है कि दुष्टता के जगत के लोग आपके ऊपर प्रबल होने की कोशिश करते हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है। ओके, जब परमेश्वर के हम लोग हैं तो हमारे ऊपर उनका जोर चढ़ना चढ़ाना चलता ही रहता है, क्योंकि हमारे इंस्ट्रक्शंस में वो लोग मैनिपुलेशन करते हैं। हम कोई इंस्ट्रक्शंस उनके द्वारा आया हुआ फॉलो कर गए, ख़त्म, वो लोग हमारे ऊपर कंट्रोल चढ़ा देते हैं, फिर हमको उसमें से छुट के अलग आना पड़ता है। ओके, तो प्रॉब्लम्स हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, प्रॉब्लम्स के अंदर हम परमेश्वर को पुकारना ये बहुत बड़ी बात है। ओके, क्योंकि प्रॉब्लम्स का कारण रूट बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी उसमें बैठ के भी हम परमेश्वर को पुकारना ये एक बहुत बड़ी बात है। ओके, आगे हम पढ़ते हैं, तब शिमशोन अपने माता पिता को संग ले तिम्ना को चलकर तिम्ना की दाख की बारी के पास पहुंचा। वहां उसके सामने एक जवान सिंह गरजने लगा, तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा। अब ये हो गया पावर वाला परमेश्वर का आत्मा। ओके, तो ये परमेश्वर का जो आत्मा है ना, वो आपको वचन लेके लेके नहीं आएगा सामने। आया समझ में आपको? अब क्या था, अब उसकी विपत्ति थी, क्या विपत्ति थी उसकी, उसके सामने एक जवान सिंह गरजते हुए आया था। आप यहाँ पे क्या करेंगे, आपके ऊपर परमेश्वर का आत्मा बल से उतर कर आना चाहिए। ये हो गया पावर का काम। ओके, ये आपको वचन लेके नहीं आया, ये आपको बल से उतर कर आया आपके ऊपर, है ना। फिर वो बल से उतरने की वजह से क्या आ गया, और यद्यपि उसके हाथ में कुछ न था तो भी उसने उसको ऐसा फाड़ डाला जैसा कोई बकरी का बच्चा फाड़े। अपना यह काम उसने अपने पिता या माता को न बतलाया। ठीक है, तो आपको यह सीक्रेट समझ में आना चाहिए, जो आपके अंदर परमेश्वर का आत्मा है वो आपको इंस्ट्रक्शंस देता है। ओके, वो आपकी अगुवाई करता है, इंस्ट्रक्शंस देता है, लेकिन जब परिस्थिति आपकी बिगड़ रही होती है और आपको कोई एक्शंस की जरूरत रहती है, उस समय परमेश्वर का वचन आपको नहीं आता है। उस समय मिरेकल्स आते हैं, साइंस आते हैं, वंडर्स आते हैं आपके आपके सहायता के लिए। वो परमेश्वर का पावर आपको काम करा जाता है। ओके, बहुत बहुत समय है, बहुत टेस्टिमनी से, बहुत गवाहियां है, ऐसे कोई नहीं था सामने, कोई नहीं था, और फिर ऐसे ऐसे हो गया और हमको किसी ने तो बचा लिया। हमको नहीं मालूम किसने बचाया, हमने देखा नहीं कौन है, लेकिन ऐसा हुआ।
ओके, ये पावर परमेश्वर का आपके ऊपर रिलीज किया जाता है। ओके, ये पावर आपके ऊपर रिलीज होने के वक्त में आपको कुछ याद नहीं आता है। ये पावर जब रिलीज होता है ना, तो आप अन्य भाषा में बोलने लगते हैं। ध्यान रखना, ये साइन है अगर आपको अन्य भाषा आती है तो। ओके, अगर पावर का आत्मा, परमेश्वर के पावर का आत्मा आपके ऊपर उतर कर आने लगा, तो वो कुछ ना कुछ तो आपके द्वारा एक बल वाला काम करके चला जाएगा जो आपको उस समय की जरूरत है। ओके, बहुत बार ऐसा देखा है आपने, है ना, कि कितने, मैंने तो बहुत बार ये टेस्टिमनी मैंने यूज किया है। ओके, लोगों ने भी यूज किया है बहुत सारा पावर के बारे में, कि परमेश्वर का पावर कैसा उनको बोझ उठाने के लिए नहीं होता था, तो वो पावर उनके अंदर भर जाता था और वो बोझ आसानी से उठाकर चलने लगते थे। ओके, ये पावर करता है, ठीक है। मेरे बारे में भी ऐसा हुआ है बहुत ज़्यादा। अगर कुछ मेरे ऊपर मेहनत या हार्डशिप आ गया, कठिन समय, बहुत ज़्यादा मेहनत वाला समय आ गया, मैंने परमेश्वर से मांगा कि परमेश्वर ये थोड़ा हल्का कर दे मेरे लिए, मुझे महंगा पड़ रहा है, ज़्यादा बोझ हो रहा है मुझसे, तो फिर परमेश्वर का आत्मा बल से मुझ पर उतर कर आता है और फिर वो एकदम हल्का हो जाता है मेरा सामान। मुझे नहीं मालूम वो क्या है, कैसे हो रहा है। ये तरह से आपको वहाँ पर वचन नहीं, वो पावर काम कर रहा है। आया समझ में आपको? ये पावर का एरिया भी आपको समझ में आया। यहाँ कोई वचन लेके नहीं आया परमेश्वर का आत्मा, यहाँ पर वो बल लेकर आया। ओके, तो यहोवा का आत्मा और भी क्या काम करता है, बल से हमारे ऊपर उतर कर आता है और हमारे अंदर से वो क्या करता है, मैनिफेस्ट होता है शत्रु के ऊपर। ओके, डेंजर्स के ऊपर मैनिफेस्ट हो जाता है, ठीक है। वो उसके खिलाफ हमारे द्वारा वो काम कर जाता है। हमको लगता है ये कैसे किया मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये हो गया मेरे से। ओके, और आप थैंक्स जीसस कहते हैं, धन्यवाद हो परमेश्वर, ये मेरे से ऐसे मैंने कर लिया। ओके, तो वो परमेश्वर का आत्मा आपसे वो करवा लेता है। अपना यह काम उसने अपने पिता या माता को न बतलाया, तब उसने जाकर उस स्त्री से बातचीत की और वह शिमशोन को अच्छी लगी। कुछ दिनों के बीतने पर वह उसे लाने को लौट चला और उस सिंह की लोथ को देखने के लिए मार्ग से मुड़ गया, तो क्या देखा कि सिंह की लोथ में मधुमक्खियों का एक झुंड और मधु भी है। तब वह उसमें से कुछ हाथ में लेकर खाते खाते अपने पिता माता पिता के पास गया और उनको यह बिना बताए कि मैंने उसकी सिंह की लोथ में से निकाला है, उसको सिंह की लोथ में से निकाला है, कुछ दिया और उन्होंने भी उसे खाया। तब उसका पिता उस स्त्री के यहाँ गया और शिमशोन ने जवानों की रीति से के अनुसार यहाँ भोज दिया। उसको देखकर वे उसके संग रहने के लिए 30 संगियों को ले आए। शिमशोन ने उनसे कहा, मैं तुमसे एक पहेली कहता हूँ, यदि तुम इस भोज के सातों दिनों के भीतर उसे बूझकर अर्थ बता दो, तो मैं तुमको 30 कुर्ते और 30 जोड़े कपड़े दूंगा, और यदि तुम उसे न बता सको तो तुमको मुझे 30 कुर्ते और 30 जोड़े कपड़े देने पड़ेंगे। उन्होंने उससे कहा, अपनी पहली कह कि हम उसे सुने। उसने उनसे कहा, खाने वाले में से खाना और बलवंत में से मीठी वस्तु निकली। इस पहली का अर्थ वे 3 दिन के भीतर न बता सके। 7वें दिन उन्होंने शिमशोन की पत्नी से कहा, अपने पति को फुसला कि हमें पहेली का अर्थ बताए, नहीं तो हम तुझे तेरे पिता के घर समेत आग में जलाएंगे। क्या तुम लोगों ने हमारा धन लेने के लिए हमें न्योता दिया है? क्या यही बात नहीं है? तब शिमशोन की पत्नी यह कहकर उसके सामने रोने लगी, तो मुझसे प्रेम नहीं बैर ही रखता है, तूने एक पहेली मेरी जाति के लोगों से तो कही है, परंतु मुझको उसका अर्थ भी नहीं बताया। उसने कहा, मैंने उसे अपने माता
पिता को भी नहीं बताया, फिर क्या मैं तुझको बता दूं? भोज के सातों दिनों में वह स्त्री उसके सामने रोती रही, और सातवें दिन जब उसने उसको बहुत तंग किया, तब उसने उसको पहेली का अर्थ बता दिया। तब उसने उसे अपनी जाति के लोगों को बता दिया। तब सातवें दिन सूर्य डूबने न पाया था कि उस नगर के मनुष्यों ने शिमशोन से कहा, मधु से अधिक क्या मीठा और सिंह से अधिक क्या बलवंत है। उसने उनसे कहा, यदि तुम मेरी कलोर की को हल में न जोतते तो मेरी पहेली को कभी न बूझते। तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा और उसने अश्कलोन को जाकर वहां के 30 पुरुषों को मार डाला और उनका धन लूटकर 30 जोड़े कपड़ों को पहेली के बताने वालों को दे दिया। तब उसका क्रोध भड़का और वह अपने पिता के घर चला गया और शिमशोन को की पत्नी का उसके और उसके संगी के साथ, जिससे इसने मित्र का सा बर्ताव किया था, विवाह कर दिया गया। परंतु कुछ दिनों बाद गेहूं को की कटनी के दिनों में शिमशोन बकरी का एक बच्चा लेकर अपनी पत्नी से मिलने ससुराल गया और कहा, मैं अपनी पत्नी के पास कोठरी में जाऊंगा। परंतु उसके ससुर ने उसे भीतर जाने से रोका और उसके ससुर ने कहा, मैं सचमुच यह जानता था कि तू उससे बैर ही रखता है, इसलिए मैंने उसका तेरे संगी से विवाह कर दिया। क्या उसकी छोटी बहन उससे सुंदर नहीं है? उसके बदले उससे विवाह कर ले। शिमशोन ने उन लोगों से कहा, अब चाहे मैं पलिश्तियों की जाति हानि भी करूं तो भी उनके विषय मैं निर्दोष ही ठहरूंगा। तब शिमशोन ने जाकर 300 लोमड़ियां पकड़ी और मशाल लेकर दो दो लोमड़ियों की पूंछ एक साथ बांधी और उनके बीच एक एक मशाल बांधी। तब मशालों में आग लगाकर उसने लोमड़ियों को पलिश्तियों के खड़े खेतों में छोड़ दिया और फूलों के ढेर वरन खड़े खेत और जैतून की बारियां भी जल गई। तब पलिश्ती पूछने लगे, यह किसने किया है? लोगों ने कहा, उस तिम्ना के दामाद शिमशोन ने यह इसलिए किया कि उसके ससुर ने उसकी पत्नी का उसके संगी से विवाह कर दिया। तब पलिश्तियों ने जाकर उस पत्नी और उसके पिता दोनों को आग में जला दिया। देखो, अब ऑफेंस का आगे ऑफेंस, ऑफेंस के आगे ऑफेंस, ऑफेंस के बदला के आगे बदला, बदला के आगे बदला, बदला के आगे बदला, है ना? तो आपको ये शिमशोन के बारे में, देखो इसके ऊपर परमेश्वर का आत्मा बल के साथ उतर कर आया है। हाँ, क्या वो नुकसान करने के लिए आया है? नहीं। क्या पलिश्ती खतना वाले लोग है? नहीं, खतना रहित है, यानी परमेश्वर की प्रजा नहीं है। ओके, और शिमशोन ने फोकट का परेशानी उठा लिया, ठीक है? उसने जाके पलिश्तियों की स्त्री को ब्याह लिया, ठीक है? अब पलिश्तियों के स्त्री के साथ पहले ही उसका खतना और खतना नहीं होना, ये दोनों जाति अलग अलग है, दोनों के बैर अलग अलग है, और अब दुश्मनी अलग अलग है। उनके अंदर का स्पिरिचुअल विकेडनेस, जो बोलते हैं पलिश्तियों का स्पिरिचुअल विकेडनेस के साथ संबंध है, और इसराइलियों का परमेश्वर के पवित्रता से संबंध है। तो धर्म के और अधर्म के दृष्टि से वो दोनों भी डिफरेंट जगह से बांध लिए गए थे, है ना? तो यहाँ आपको स्पिरिचुअल वॉक में परमेश्वर का आत्मा आपके ऊपर बल से उतर कर आता है, लेकिन आपका पाप के कारण आपको सही इंस्ट्रक्शंस नहीं मिलते हैं,
आया समझ में आपको? आप जब गलत संगतियों के अंदर रहते हैं तो आपके इंस्ट्रक्शंस जो है वो शरीर के लहू के प्राण के अंदर से आपको ज़्यादा एक्टिवेटेड होते हैं, ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड रहते हैं, ज़्यादा प्रभावशाली रहते हैं और आपका प्राण वही करता है जो आपका शरीर कहता है। ओके, आपके शरीर को सब कुछ जो परमेश्वर के वचन के खिलाफ है, शरीर को अभिलाषाएं हैं और घमंड है, वही उसका उसके अंदर जड़ है। ओके, उसके अंदर वो एरिया ऑफ लाइफ है जिसका इलाज नहीं है कुछ भी। परमेश्वर ने भी उसको कुछ नहीं किया है, उसको हमको करने के लिए बोला है, हमको बोला है उसको रिजेक्ट करो, हमको बोला है उसके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो मत करो, हमको बोला है उसको क्रूसीफाई कर दो। काम हमको दिया है परमेश्वर ने, उसको एंट्री करने मत दो, उसको प्रभाव बढ़ाने मत दो। ओके, फिर गलत संगतियों में जाने की वजह से हमारा प्रभाव क्या हो जाता है, पवित्र आत्मा का प्रभाव अलग रह जाता है और हम ठोकर खाते हुए आगे और ज़्यादा ठोकर खाते हुए और ज़्यादा ठोकर खाते हुए और नुकसान और नुकसान और नुकसान। और परमेश्वर का आत्मा तो बल से उतर रहा है लेकिन हम चाल चलन में क्या कर रहे हैं, जो परमेश्वर का बी एटीट्यूड से, प्रभु यीशु मसीह का बी एटीट्यूड से वो खो रहे हैं। ओके, पावर और बी एटीट्यूड्स दोनों साथ चलना है। आया समझ में आपको? बी एटीट्यूड्स जो यीशु मसीह के बी एटीट्यूड से मत्तई के सुसमाचार के 5:6-7 में लिखा हुआ वो, और प्लस ये पावर, ये पावर देखो कोई वचन लेके नहीं आया सामने, वो सीधा उसके शक्ति का प्रयोग दिखा रहा है ना, वो सीधा मनुष्यों को इस्तेमाल कर रहा है, वो सीधा शमशोन को यूज कर रहा है, उसके हाथ पैर को यूज कर रहा है, उसके दिलो दिमाग को यूज कर रहा है ना। तो उस ये सब कुछ पावर का काम जो है, ये काम देखने में मजा जरूर आता है लेकिन इस काम के साथ साथ हमको और एक एरिया ऑफ लाइफ भी संभालना है, वो हमारा बी एटीट्यूड्स। यीशु मसीह ने जो कहा है 5:6-7 का वचन, वो भी हमको संभालना है। ओके, ये एरिया ऑफ लाइफ शमशोन का खराब क्यों हो गया? क्योंकि उसने पलिश्तियों का जो खतना रहित इंसान है उसके साथ वो जुड़ गया, उसके बेटी के साथ वो जुड़ गया। ओके, अब उसका क्रोध जो है काइन के क्रोध से मैच करके देखो, है ना, काइन का क्रोध भी यही किया, आबिल की हत्या कर दिया। यानी इसके लिए परमेश्वर का वचन नए नियम में क्या बताया यीशु ने, जो क्रोध करता है वो क्या है, मर्डरर है। ओके, तो आपको क्रोध का अंत दिखाई दिया किधर जाता है, हत्या कर देता है वो। आया समझ में? क्रोध कहाँ एंड पॉइंट लेकर जाता है, हत्या में लेकर जाता है। अब क्रोध आने की वजह से क्या हो जाता है, आपका काइन का क्या हो गया, काइन का काउंटेनेंस फेल हो गया, यानी उसका जो शुद्ध विवेक था वो फेल हो गया। ओके, उसका जो भरोसा था परमेश्वर के ऊपर वो फेल हो गया। ओके, उसने अपने हाथ में सब कुछ ले लिया और वो खुद अब न्याय करने लगा सबका। ओके, तो उस तरह से हम परमेश्वर को छोड़ देते हैं और हम अपने हाथ में सब न्याय ले लेते हैं और हम खुद फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। ये पावर आपके ऊपर है, इसकी वजह से आप पावर का काम तो होता रहेगा आपके साथ लेकिन आपके दुश्मन कम नहीं होंगे उससे। ओके, वो भी उनके चाल चलेंगे, आप भी अपनी चाल चलेंगे, वो भी उनके चाल चलेंगे, आप भी अपनी चाल चलेंगे। पावर तो आता रहेगा, पावर के लिए कोई कमी नहीं है। ओके, लेकिन आपका बी एटीट्यूड जो आपकी फसल है वो आपकी रुक जाती है और फालतू के आप क्या कहते हैं उसको, मिसडायरेक्ट हो जाते हैं वॉरफेयर में। ओके, युद्ध में इसके लिए बी एटीट्यूड और वॉर दोनों साथ में चलना है, पावर और बी एटीट्यूड दोनों साथ में चलना है। आया समझ में? जब मनुष्य है तो मनुष्य के लिए परमेश्वर का वचन जो कहता है वैसा बिहेव करो, शैतान की आत्मा है खत्म हो गया, लताड़ो उसको, कुचलो, धपाधप दे दो उसको। ओके, लेकिन मनुष्य है तो बी एटीट्यूड्स में आपको पूरी तैयारी के साथ झुकना आना चाहिए। ओके, लेकिन अगर शैतान का आत्मा है पूरे जल जलाहट से उसको फाड़ देना है। ओके, उसके बारे में दया नहीं करना है। आया समझ में आपको? तो
इसका मतलब क्या आप उस इंसान को कुछ करेंगे? नहीं, आप वचन को उठा उठा कर उसको मारेंगे। आप वचन के द्वारा उसके ऊपर हर एक हथियार को तोड़ेंगे, उसका जो भी आपके खिलाफ आ रहा है, प्रार्थना के द्वारा आप उसे तोड़ेंगे। आप उसके खिलाफ श्राप रिलीज करेंगे। यीशु के नाम से मैं तुझे श्रापित करती हूँ शैतान के आत्मा, तू मेरे खिलाफ नहीं आ सकता है। यीशु के नाम से मैं तुझे रोक देती हूँ। ये सब बोल रहे होते तो क्या हो जाएगा? पावर रिलीज हो जाएगा और उन सारे आपने बोली हुई बातों को शैतान के आत्माओं के ऊपर जाके पड़ते रहेगी। आया समझ में आपको? तो वो पावर काम करेगा आपके प्रेयर में से। और जब आप बोलते हैं मनुष्य के साथ, तो मनुष्य के साथ बी एटीट्यूड्स में से बिहेव करना है। ओके, मनुष्य के साथ जब बी एटीट्यूड्स जो यीशु मसीह के हैं, 5, 6, 7 वचन मत्तै के अध्याय, उसमें से जब आप बिहेव करते हैं, तो उस इंसान को आप परमेश्वर के रास्ते में आने के लिए रास्ता खोल कर देते हैं। उसके अंदर के शैतान के इंस्ट्रक्शंस आप ठोकर देते हैं, उसको रोक देते हैं उसको, और परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस उसको मिलने लगते हैं और उसकी ज़िंदगी संभल जाएगी। ओके, तो यहाँ पे उसने क्या किया, शमशोन ने, उसके पास पावर ऑफ गॉड था, तो उसने क्या किया, उसकी दुश्मनी को, उसके दुख को, उसके कष्ट को उसने लोगों के ऊपर उंडेलना शुरू कर दिया, है ना। काइन ने भी क्या किया, उसके दुख, उसके कष्ट को, उसके गुस्से को, उसके क्रोध को, जलजलाहट को उसने लोगों के ऊपर डाल दिया, आबेल के ऊपर डाल दिया, है ना। तो परमेश्वर इससे डिसप्लीज हो जाता है, परमेश्वर इसको पसंद नहीं करता है। ओके, हमको ये बात गहराई से इसको अपने दिलो दिमाग के अंदर लेना है, परमेश्वर पसंद नहीं करता है। ओके, डिस्प्लीज हो जाता है वो, परमेश्वर डिस्प्लीज हो जाता है। ओके, परमेश्वर का काम भले ही करो आप, पावर पावर पावर, ठीक है, लेकिन अगर बी एटीट्यूड आपके अंदर से नहीं दिखाई दिया, वो परमेश्वर डिस्प्लीज हो गया है, वहां पर डिस्प्लीज हो जाता है वो। ओके, अब आप आगे देखेंगे हम इसके बारे में। शिमशोन ने उनसे कहा, तुम जो ऐसा काम करते हो, इसलिए मैं तुमसे बदला लेकर ही चुप होऊंगा। तब उसने उनको अति निष्ठुरता के साथ बड़ी मार से मार डाला। तब जाकर एताम नामक चट्टान की एक दरार में रहने लगा। तब पलिश्तियों ने चढ़ाई करके यहूदा देश में डेरे खड़े किए। तो आपको समझ में आया, जब जब आप इंसान इंसान को अगर परमेश्वर के पावर को यूज करके फाइट करने लगोगे ना, तो वो भी उनके पावर्स को यूज करके आपके साथ फाइट करने लगेंगे। उनके पास भी शैतान का पावर है। आया समझ में? तो हमको हमको उनके शरीर को माफ करना आना चाहिए। ओके, और परमेश्वर के पावर से शैतान के पावर्स को फाइट करना आना चाहिए, ठीक है। आप देखो आगे क्या है। अब ये दूसरी जगह में निकल गया, तो वहां पर भी ये लोगों ने उसका पीछा किया, ठीक है। वहां पर क्या आ गया अब यहाँ पर, और लही में फैल गए। तब यहूदी मनुष्यों ने उनसे पूछा, तुम हम पर क्यों चढ़ाई करते हो? उन्होंने उत्तर दिया, शिमशोन के बांधने के लिए चढ़ाई करते हैं कि जैसा उसने हमसे किया वैसा ही हम भी उससे करें। तब 3,000 यहूदी पुरुष एताम नामक चट्टान की दरार में जाकर शिमशोन से कहने लगे, क्या तू नहीं जानता कि पलिश्ती हम पर प्रभुता करते हैं? फिर तूने हमसे ऐसा क्यों किया है? उसने उनसे कहा, जैसा उन्होंने मुझसे किया था वैसा ही मैंने भी उनसे किया है। टिट फॉर टैट। ओके, तो परमेश्वर का पावर आना और बी एटीट्यूड नहीं रहना मूर्खता का लक्षण है, ये मूर्खता का लक्षण है ये। ओके, तो आपको दोनों साथ में रहना, ये रियल मैन ऑफ फैक्ट, जैसा हमको रियल पर्सन परमेश्वर के राज्य के वैसा हमको बनना है। ओके, तब 3,000 यहूदी पुरुष एलाम नामक चट्टान की दरार में जाकर शिमशोन से कहने लगे, क्या तू नहीं जानता कि पलिश्ती हम पर प्रभुता करते हैं? फिर तूने हमसे ऐसा क्यों किया है? उसने उनसे कहा, जैसा उन्होंने मुझसे किया था वैसा ही मैंने भी उनसे किया है।
उन्होंने उससे कहा, हम तुझे बांध कर पलिश्तियों के हाथ में कर देंगे, कर देने के लिए आए हैं। शिमशोन ने उनसे कहा, मुझसे यह शपथ खाओ कि तुम मुझ पर प्रहार न करोगे। उन्होंने कहा, ऐसा न होगा, हम तुझे बांध कर उनके हाथ में कर देंगे, परंतु तुझे किसी रीति मार न डालेंगे। तब वे उसको दो नई रस्सियों से बांध कर उस चट्टान में से ले गए। तो आपको पता चला ये रस्सियां कैसे उसके ऊपर बंधी हुई आई, उसको खुद ही लोगों ने बांध के लेकर गए, इजरायली लोगों ने बांध के लेकर गए। ओके, वह लही तक आ गया तो पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे। आपको योना के बारे में भी पता है, योना नाव में सोया हुआ था, है ना, और उसके कारण सारे आंधी और तूफान आने लगे। लोग चिट्ठियां डालकर सोचने लगे किसका नाम निकलता है, देखे किसके कारण यह विपत्तियां आई है। ओके, तो वो योना का नाम निकलता है, तो वो योना को बोलते हैं, तुम क्या किया है परमेश्वर के खिलाफ में, ये तेरी आंधी और तूफान का कारण है। ओके, तेरे कारण हम लोगों को भी परेशानी है। तो वो लोगों को बोलता है, तुम लोग मुझे उठाओ और समंदर में फेंक दो। ओके, तो ये आंधी और तूफान रुक जाएगा। ओके, तो हमारे घर के अंदर भी कुछ परेशानियां ऐसे आती है तो उसका कारण हम खुद ही कुछ किए होते हैं परमेश्वर के विरोध में, और हम वो लोगों के लिए भी परेशानी का कारण बन जाते हैं। ठीक है, आगे देखो क्या है। वह लही तक आ गया तो पलिश्ती उसको देखकर ललकारने लगे, तब यहोवा का आत्मा उस पर बल से उतरा। हाँ, आपको पौलुस पत्रस के बारे में पता है, उनके भी जंजीरें टूट गए थे जब वो आराधना कर रहे थे कैद खाने में बैठकर, तो वहाँ पे उनके जंजीरें टूट गए, भूकंप हुआ था और उनके सारे कैद के दरवाजे टूट गए थे, और वहाँ से उनको निकाल कर लाया गया, स्वर्गदूत उनको छुड़ा के लाया, है ना। तो वो परमेश्वर का आत्मा उंडेल कर आता है, बल से उतर कर आता है। ठीक है, और उसको उसकी बाहों की रस्सियां आग में जले हुए सन के समान हो गई, और उसके हाथों के बंधन मानो गल कर टूट पड़े। ये पावर ऑफ गॉड आपको विश्वास में लेना है, ये होता है, ऐसा परमेश्वर का आत्मा करता है। आप शैतान के पावर को जानते हैं, लेकिन आप परमेश्वर के पावर को भी जानने की जरूरत है। देखो, ये फिजिकल चीज है, परमेश्वर का पावर तोड़ रहा है। हाँ, फिजिकल चीजों के ऊपर परमेश्वर का पावर उतर कर आ रहा है, कोई हाथ पैर से कुछ नहीं किया जा रहा है, परमेश्वर का पावर वो सब कुछ कर रहा है। आपको परमेश्वर का पावर स्पेसिफिक यहाँ देखने के लिए मैंने ये चैप्टर ओपन किया है। ओके, और बी एटीट्यूड्स में जाएंगे तब आपको मालूम पड़ेगा परमेश्वर का पावर नहीं, बी एटीट्यूड मनुष्यों का हृदय बदलता है। ओके, और परमेश्वर का पावर शत्रुओं के हाथों से हमको छुड़ाता है। ये सेपरेशन के लिए मैंने आपको ये चैप्टर्स यहाँ से ऐसे घुमा के लाया है। ओके, ताकि आपको ये एग्जैक्टली सेपरेशन मालूम पड़े। आगे क्या लिखा है, तब उसको गधे के जबड़े की एक नई हड्डी मिली, और उसने हाथ बढ़ाकर उसे ले लिया और उससे 1,000 पुरुष को मार डाला। अब ये हो गया आपका विजडम, ठीक है, बुद्धि। उसके पहले जो रस्सियां टूटना, ये टूटना, वो टूटना, कैसा पॉसिबल हो गया वो? आपको गदरीन का मालूम है ना, गदरीन का इंसान क्या कर रहा था, वो पत्थरों को तोड़ता था। जो लोग उसको जंजीर से बांध के रखते थे वो जंजीरों को भी तोड़ देता था, लोहे के जंजीरों को भी तोड़ देता था। तो ये पावर सैतान भी दिखाता है, आया समझ में आपको? तो सैतान का पावर इस तरह से आपने गदरीन के बारे में देखा है, लेकिन परमेश्वर का पावर भी है। परमेश्वर का पावर फर्स्ट है, शैतान का पावर बाद में है। परमेश्वर का पावर शैतान के पावर से भी बड़ा है, सामर्थ्य है, ये आपको समझ में आना चाहिए आज। ओके, तो इसके लिए परमेश्वर के पावर को एक्सपेक्ट करो आपके फिजिकल लाइफ में चेंजेस लाने के लिए। परमेश्वर के आत्मा को एक्सपेक्ट करो आप। ओके, वो बल से जब उतर कर आता है तो आपको अन्य भाषा महसूस होगा, आप परमेश्वर ऑटोमेटिकली आपके मुंह से अन्य भाषा शुरू हो जाएगा, आप उसको समझ जाना है ये पावर मेरे ऊपर उतर कर आया है। ओके, और वो क्या करता है, आपके बंधन तोड़ता है, आपको शत्रु से छुड़ाता है, आपको शत्रु के फंदे में से छुड़ाता है, आपको
डेंजर्स में से छुड़ाता है, शत्रु के कामकाजों में से आपको छुड़ाता है। ये पावर आपके ऊपर आने की जरूरत है। इसके लिए लोग क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली अन्य भाषा बोलते हैं, ओके, कंटिन्यूअसली, और वो कोशिश करते हैं आराधना के द्वारा वो पावर आए, या फिर उपवास के द्वारा वो पावर आए, या कुछ भी करके वो पावर उनके ऊपर उतर कर आए, तो वो क्या हो जाता है, सारा उनके ऊपर का बंधन, बंदिश, शत्रु के सारे कुछ उनके ऊपर से टूट जाता है। आया समझ में आपको? तो क्या वचन आपको तोड़ रहा है क्या? नहीं, पावर ऑफ गॉड तोड़ता है सब कुछ, और वचन आपको क्रिएट करता है, ओके, वचन आपको तैयार करता है, एस्टैब्लिश होने के लिए आपको रास्ते देता है, इंस्ट्रक्शंस देता है। अब देखो यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन कैसा आया, अभी ये पावर ने तो उसको तोड़ दिया, सब कुछ जो कुछ था उसके ऊपर बंधा हुआ सब तोड़ दिया। अब देखो इंस्ट्रक्शन क्या आया, उसकी आंखों को क्या दिखाई दिया, गधे के जबड़े की एक नई हड्डी मिली, ओके, और उसने तुरंत उसको क्या किया, हाथ बढ़ाकर ले लिया। ये क्या वचन में लिखा है कि आपको ऐसा कि ऐसा गधे की हड्डी को लो और ऐसा करो और ऐसा हो जाएगा? नहीं, वो विजडम है, वो परमेश्वर का पावर जब फाइट में रहता है तो आपको विजडम देता है। उसके ऊपर यीशु के नाम से बोलो, उसके ऊपर परमेश्वर की आग को रिलीज करो, उसको परमेश्वर के नाम से धमकाओ, यीशु मसीह के नाम से उसको धुतकारो। ये इंस्ट्रक्शंस जब आते हैं आप उसको फॉलो करते जाते हैं प्रेयर में, अपने मेरे वॉरफेयर प्रेयर्स सुने हैं, जब मैं वो बोल रही हूँ तो वो इंस्ट्रक्शंस से मेरे अंदर के, वो इंस्ट्रक्शंस जब मैं बोल रही हूँ तो वो मेरे लिए नहीं है, वो शत्रु के ऊपर जाके पटक रहे, वो इंस्ट्रक्शन परमेश्वर मुझे दे रहा है, तू बोल ऐसा, उसके ऊपर ये हो जाए, उसके ऊपर वो हो जाए, बोल तू ऐसा, तू बोलना जरूरी है, नहीं तो वो पीछे नहीं हटेगा, बोलना है तुझे, तब भी जाके वो पीछे हट जाता है। आया समझ में आपको? हाँ, तो आपका मुंह कैसा चलाना है वो भी आपको समझ में आया प्रेयर में, और पावर आपको किस तरह से छुटकारा देता है इसके लिए आपको आराधना करने की जरूरत है, उपवास करने की जरूरत है, बाइबल रीडिंग करने की जरूरत है। पावर को अट्रैक्ट करता है वो, ओके, और ये पावर अट्रैक्ट होता है, जब वो आता है ना तभी वो सब बंधन तोड़ के हमको फ्री कर देता है, ओके? आप बाइबल रीडिंग नहीं करेंगे, आराधना नहीं करेंगे, प्रार्थना नहीं करेंगे, बस आप पावर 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 को देखते बैठेंगे, कुछ नहीं आएगा। परमेश्वर का पावर आपके लिए है, आप उसको लेना सीखिए, उसको एक्सेस करना सीखिए, उसका उपयोग समझ जाइए, उसका उपयोग बंधन छुड़ाता है हमको, ओके? बंधन में से छुड़ाता है वो हमको, हमको नहीं मालूम वो एरिया ऑफ लाइफ से वो हमको छुड़ा लेता है, ओके, हमने नहीं देखा उन ताकतों में से वो हमको छुड़ा लेता है। ये सीक्रेट है परमेश्वर के पावर का, और वो हमेशा ही शैतान के पावर से ज्यादा पावरफुल है। आया समझ में आपको? और दूसरा बात, इंस्ट्रक्शंस, जब आप प्रेयर कर रहे हैं, परमेश्वर तेरे स्वर्ग की तलवार उतार कर लेकर आ, तू इनके ऊपर मार, यीशु के नाम से उनके सारे चीजों के ऊपर तू पड़ने दे तेरी तलवार को। अब जब आप बोल रहे हैं तो आप समझ नहीं पाते हैं इससे क्या होने वाला है, लेकिन जो होने वाला है वो परमेश्वर का आत्मा जानता है, ओके, वो इंस्ट्रक्शंस दिया है आपको, आप उसको यूज करना है। आया समझ में आपको? और फिर बाद में आप शांत रहो, परमेश्वर वो कर रहा है, वो पूरा हो गया है, आप देखेंगे शत्रु आपको छोड़कर चले जाते हैं, ओके? अब आगे देखिए, तब शमशोन ने कहा, गधे के जबड़े की हड्डी से ढेर के ढेर लग गए, गधे के जखड़े की हड्डी ही से मैंने हजार पुरुषों को मार डाला। जब वह ऐसा कह चुका तब उसने जबड़े की हड्डी फेंक दी और उस स्थान का नाम रामत लही रखा गया। तब उसको बड़ी प्यास लगी और उसने यहोवा को पुकार के कहा। देखो उसकी जरूरत, अब काम हो गया, वॉर हो गया, सब कुछ हो गया, अब उसकी जरूरत है, अब उसको आराम की जरूरत है और उसको प्यास लगी है, तो उसने यहोवा को पुकारा। आपकी जरूरत है, आपको क्या चाहिए क्या नहीं, आपने वॉर कर लिया है, अब सब कुछ हो गया है, अब आप सही रास्ते में चलना शुरू हो गए हैं, अभी आपकी जरूरत है, अभी आपको नहीं मिल रहा है कुछ, आप पुकारना शुरू कीजिए, ओके? परमेश्वर वहां आपकी आवाज को सुनेगा। क्यों? आपने वॉर किया है, आपने शत्रु के गढ़ गिरा दिए हैं, आपने परमेश्वर के आत्मा को अपने ऊपर आने दिया है, बंधन टूट गए हैं, परमेश्वर की आवाज को आप लेके फॉलो करने लगे हैं, आपकी प्रार्थना 100% परमेश्वर जवाब में लेकर आएगा, ओके? क्या दिया है? तूने अपने दास से यह बड़ा छुटकारा कराया है, फिर क्या मैं अब प्यासा मर के उन खतनाहीन लोगों के हाथ में पड़ू? तब परमेश्वर ने लही में ओखली सा गड़हा कर दिया और उसमें से मानो
उसमें से पानी निकलने लगा। जब शिमशोन ने पिया तब उसके जी में जी आया और वह फिर ताजा दम हो गया। तो आपको समझ में आया, ये परमेश्वर हमारी जरूरतों को पूरा करने की वजह से हमको ज्यादा मेहनत उठाना नहीं पड़ता है। ओके, हमको परमेश्वर से प्रार्थना करके मांगना है, परमेश्वर से मांगने की वजह से हमको बहुत कष्ट नहीं होते कुछ प्राप्त करने के लिए, फिर हमको आराम आ जाता है। वो प्राप्त हो गया इसके लिए और आराम आने की वजह से हम ताज़ा हो जाते हैं और उसके बाद हम दोबारा परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना नहीं भूलना है। ओके, अब यहाँ पे दूसरा क्या लिखा है, और वह फिर ताज़ा दम हो गया, इस कारण उस सोते का नाम एनहक्कुर रखा गया। वह आज के दिन तक लही में है। शिमशोन तो पलिश्तियों के दिनों में 20 वर्ष तक इसराइल का न्याय करता रहा। ओके, तब शिमशोन गाजा को गया और वहां एक वेश्या को देखकर उसके पास गया। अब ध्यान दीजिए, यहां पर पहले तो उसने पलिश्तियों से फाइट किया, हाँ, पलिश्तियों की बेटी से ब्याह लिया, फिर उसके सारे ब्याह के बाद वाला चक्कर सब उसने निपट लिया। अब उसको आराम दिया परमेश्वर ने, अब सब कुछ ठीक चल रहा है। अब वो दूसरी जगह में गया, उसको नहीं मालूम है उस जगह में उसका क्या इंतज़ार किया जा रहा था। ओके, अब इस जगह में उसके लिए सैतान का ट्रैप लगा हुआ था, उसके लिए उस का पत्नी नहीं था साथ में, अब उसके लिए फ्रीडम था, वो कुछ भी जगह जा सकता है। उसने वो फ्रीडम को यूज कर लिया। आया समझ में? जब आपका जो ऑर्डरलीनेस है, जो परमेश्वर का योजनाओं के अनुसार आपके लाइफ की जो रख रखाव है उसमें अगर आपका कुछ छूट गया तो वो स्पेस खाली पड़ा हुआ रहता है। जैसा अभी इसके लिए पत्नी का स्पेस खाली पड़ा हुआ है, इसके पास अभी नहीं है। ओके, तो वो एक जगह गया गाजा, और वहाँ जाने के वक्त में उसको कुछ तो फायदा हो गया उसका, उसको एक उसका आराम करने वाला कुछ रास्ता मिल गया उसको, वो वहाँ पर चला गया। ओके, अब आपको ध्यान देना है, जो भी आपके लाइफ के अंदर, अगर आप डिवोर्स हो चुके हैं तो आपका हस्बैंड का एरिया खाली पड़ा है, अगर आप विडो है तो आपके स्पाउस का जगह खाली पड़ा है, या वाइफ का जगह खाली पड़ा है, या आप बच्चे नहीं है तो आपका बच्चों का एरिया ऑफ लाइफ खाली पड़ा है, अगर आपको घर नहीं है रहने के लिए तो आपका घर प्राप्त करने वाला एरिया खाली पड़ा हुआ है। ओके, तो आपका जो ऑर्डर रहता है परमेश्वर के वचन के आधार का, कहाँ पर वो आपका ऑर्डर खाली पड़ा हुआ है? अगर आप फास्टिंग कर रहे हैं तो आपका जगह, भूख वाला जगह आपका खाली पड़ा हुआ है। ओके, उसके अंदर अभी कुछ नहीं है, वही एरिया ऑफ लाइफ जो खाली पड़ा हुआ है, वो एरिया ऑफ लाइफ के अंदर आप कौन सा प्रोविजन लेते हैं वो इम्पोर्टेंट है। ओके, इसका एरिया ऑफ लाइफ खाली पड़ा हुआ था, उसके प्रोविजन में उसने चुनाव किया, वेश्या को देखा और उसका प्रोविजन उसको मिल गया। वो उसके लिए उसकी पत्नी के पास गया था लेकिन उसको नहीं जाने दिया, फिर वो अब वेश्या को देखा, अब उसके पास वो टर्न हो गया। क्यों? क्योंकि उसका प्रोविजन उसको मिल गया। ओके, तो आपका प्रोविजन पावर है आपके पास परमेश्वर का, तो आप उठपटांग चाल चलन नहीं कर सकते हैं, उसके परमेश्वर के ऑर्डर में ही आपको रुके रहना आपकी जिंदगी है। अब इसके कारण देखो उसका हालत क्या हो जाता है। जब गाजा वासियों को इसका समाचार मिला कि शिमशोन यहाँ आया है तब उन्होंने उसको घेर लिया। ओके, अगर आपने टेरिटरी के अंदर किसी भी जगह में आपको आपका खाली पड़ा हुआ जगह है और आप किसी जगह में चले जाते हैं और वहाँ पे आपको प्रोविजंस दिखाई देता है, आपकी सुविधाएं मिल जाती है आपको, आप समझो मत वो सुविधाओं का आप आनंद ले सकते हैं। जब तक आप प्रेयर से उसको कवर नहीं कर देते हैं, जब तक आप परमेश्वर के हाथों में उसे सरेंडर नहीं कर देते हैं, तब तक वो असुरक्षित रहता है। ओके, और वो एक्सपोज्ड रहता है, शत्रु उसको घेर सकता है। ओके, अब जब आपने सरेंडर किया
आपने वो प्रोविजन को लेने के लिए परमेश्वर से प्रार्थना कर लिया, प्रभु मुझे ये प्रोविजन चाहिए, ये तेरे वचन के खिलाफ नहीं है, ये तेरे वचन के अधीन है, मैं उसे ले रही हूँ, अब मुझे तू सहायता कर, तेरे प्रोटेक्शन में रख, तेरा सच्चाई मेरे साथ बना रहे और मैं तेरे सच्चाई को अलग ना करूँ मेरे अंदर से। ओके, आपने प्रेयर किया, प्रभु यीशु के खून में छुप लिए, हो गया। उसके बाद क्या है, अभी अब वो प्रोविजन को लेके आप चल रहे हैं, वो समय के वक्त में आप प्रोविजन के अंदर है, आपको नहीं मालूम है शत्रु ने आपके बारे में क्या सोच के रखा है, अगर वो चढ़ाई भी करेगा तो परमेश्वर आपकी रखवाली करेगा। आए समझ में, जैसा शमशोन की रखवाली किया उसने, वो पावर ऑफ गॉड उतर कर आएगा, परमेश्वर के इंस्ट्रक्शंस आपको मिलेंगे, आप प्रार्थना चढ़ा देंगे और आप बचा लिए जाएंगे। क्लियर बात? ओके, तो इस तरह से आपको समझ में आना चाहिए, शत्रु आपको एक जगह नहीं है। ओके, शत्रु कहीं पर भी हो सकता है, शत्रु की कमी नहीं है दुनिया के अंदर, आप क्या कर रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है। क्या आप परमेश्वर का वचन छोड़ के जा रहे हैं कहीं अलग जगह में, आपने प्रोविजन ले लिया जो परमेश्वर के वचन के खिलाफ है, तो शत्रु एक के बाद एक एडिशन होते जाता है। क्यों एडिशन होता है? क्योंकि इंस्ट्रक्शंस पोल्यूट हो गए, आपके करप्ट हो गए, करप्टेड इंस्ट्रक्शंस आ गए हैं, इसकी वजह से आपके दुश्मन बढ़ते जाते हैं। ओके, अब जब परमेश्वर दुश्मन कम करने लगता है तो आपको समझ में आना चाहिए कि हो गया, खत्म, परमेश्वर का इंस्ट्रक्शंस मेरे अंदर से फॉलो हो रहा है। ओके, क्योंकि शत्रु भी इतना आसान नहीं है, वो इतने अपने लोगों को मरने नहीं देता है। ओके, वो भी अपने लोगों को पीछे हटा लेता है, फालतू में क्यों मेरे लोगों को मैं खत्म करूं, है ना, क्योंकि उसका कुछ काम करने के लिए तो होता नहीं है, फिर बाद में वो लोग भी कम पड़ने लगते हैं, नए लोग को पकड़ के लाना पड़ता है, उससे अच्छा वो ऐसे जगह में उनको जाने ही नहीं देता है। ओके, तो इसकी वजह से शत्रु भी इतना आसानी से उसके लोगों को खोने को तैयार नहीं रहता है, वो लोगों को पीछे हटा लेता है। ठीक है, तो हम अगर परमेश्वर के सामर्थ और परमेश्वर के एटीट्यूड्स में हम अगर फाइट कर रहे हैं तो फिर हम देखेंगे शत्रु घटते जाते हैं। ओके, और शत्रु घटने की वजह से हमारे आगे के भी शत्रु घटते ही जाएंगे, आएंगे शत्रु घटते जाएंगे, और जहां पर भी हम जाएंगे प्रोविजन को देखने का, ये मेरी जरूरत है, ये तो लेना है मुझे, लेकिन प्रभु यीशु तुझे मैं समर्पित कर देती हूँ, ये चीज मुझे सच्चाई से ये चीज अलग नहीं कर पाएगी, और मेरी सहायता करिए, मेरे लिए सुरक्षित रहे। ओके, अब ये होने के बाद यीशु के लहू में छुपा लो खुद को सब कुछ, और फिर वो लेते हैं, आप प्रोविजन में होते हैं, तो आपको शत्रु अगर देख के रखा है तो उसने कुछ प्लान भी करके रखा है आपके खिलाफ, आप उसको फाइट कर पाएंगे। आया समझ में? और देखो उसको अभी इंस्ट्रक्शन कैसा आया, देखो जब गाजा वासियों को इसका समाचार मिला कि शिमशोन यहाँ आया है, तब उन्होंने उसको घेर लिया और रात भर नगर के फाटक पर उसकी घात में लगे रहे, इंतजार करते हैं शैतान के लोग। ओके, और यह कहकर रात भर चुपचाप रहे कि भोर होते ही हम उसको घात करेंगे, वेट करते हैं शत्रु के लोग। ओके, आपको घेर के रखेंगे, आपके वीकनेस बना के रखेंगे, आपकी कमजोरियों को बना के रखेंगे, आपको भागने नहीं मिलेगा ये बना के रखते हैं, आपको गड़बड़ियां रहेगी, आप जल्दी से सोच नहीं पाएंगे ये भी बना के रखते हैं, सब कुछ बना के रखते हैं, आराम से प्लान करके प्लॉट करके सब कुछ बना के रखते हैं, और फिर बाद में वो वेट करते हैं उस समय का, उसके अंदर आपको उतर कर आने तक। ओके, अब फिर बीच में क्या हो जाता है देखो, परंतु शिमशोन आधी रात तक पड़ा रहा और आधी रात को उठकर उसने नगर के फाटक के दोनों पल्लों और दोनों बाजुओं को पकड़कर बेंडों समेत उखाड़ लिया और अपने कंधों पर रखकर उन्हें उस पहाड़ की चोटी पर ले गया जो हेब्रोन के सामने है। ओके, तो आपको परमेश्वर कैसा दयालु है, देखो कि शमशोन गलत जगह में गया है, फिर भी वो पावर ऑफ गॉड उसकी सहायता किया, उसके अंदर इंस्ट्रक्शंस को दिया, उसको फॉलो किया ही शमशोन ने, और वो पावर ऑफ गॉड उसके अंदर से होकर उसको उस जगह से बचाकर बाजू में लेकर आया।
आया समझ में आपको? तो परमेश्वर आपको समझ में आना चाहिए, परमेश्वर आपके एक पाप, दो पाप, तीन पाप काउंटिंग नहीं करता है, ओके? आपको वो बोलता है, देखो मत करो मत करो। तो आप आखिरी में देखेंगे ना शिमशोन के बारे में, तो वो आखिरी में पावर ऑफ गॉड उसको छोड़कर चला गया लास्ट में, ओके? और फिर बाद में वो पावर ऑफ गॉड उसको दोबारा नहीं मिला, उसने मांगा परमेश्वर से कि तू मुझे एक बार दे दे और फिर मैं इन लोगों की हालत खराब कर दूंगा और फिर मैं भी अपने आप को खत्म कर दूंगा। फिर उसने वैसे ही किया, वो पावर ऑफ गॉड परमेश्वर का उसके ऊपर आया और लास्ट में वो, आप पूरा चैप्टर पढ़ सकते हैं आगे जाकर, और वो पावर ऑफ गॉड के कारण शत्रुओं को दोबारा एक बार गिरा दिया और बाद में वो खुद भी मर गया, ओके? तो ये पावर ऑफ गॉड का काम मैं आपको बता रही हूँ। पावर ऑफ गॉड वचन के इंतजार में नहीं रहता है, वो अपने तरीके से आपको विजडम देगा, इंस्ट्रक्शन देगा, ओके? वो अपने तरीके से बताएगा आपको, इसको ऐसा प्रेयर कर, इसको ऐसा ले, इसको इधर छिड़क, ये जगह में यीशु मसीह का लहू प्रार्थना करके इस बोतल में भर, इसको छिड़कते जा, तेरा काम हो जाएगा, ओके? ये इंस्ट्रक्शन है, यहाँ पर ऑयल से अभिषेक कर, ये जगह में तेरा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इंस्ट्रक्शंस है, ओके? इस तरह जा, ऐसे ऐसे कर, इंस्ट्रक्शंस है वो, ओके? परमेश्वर का, पावर ऑफ गॉड का अलग इंस्ट्रक्शंस रहता है और वचन जो इंस्ट्रक्शन देता है वो अलग है, ओके? ये सब कुछ वचन के इंस्ट्रक्शंस में नहीं है, ये वचन के इंस्ट्रक्शंस के आधार से नहीं है, ये हमको पावर ऑफ गॉड हमको बचने के रास्ते चलाता है, ओके? पत्रस पौलुस को जंजीरें तोड़ दिया, कैद खाने में से बाहर निकाला, कोई इंस्ट्रक्शन नहीं था उनको ऐसा वचन के अंदर से, उनको वो इंस्ट्रक्शंस फॉलो करना पड़ा जो पावर ऑफ गॉड उनको मिल रहा था, ओके? जहां से उनको बाहर निकलने के लिए बोला गया वो निकले, वहां से वो अपने चेलों के जगह में आ गए, वहां पे उन्होंने दरवाजा खटखटाया किया, ओके? ये सब उन्होंने फॉलो किया, ये कोई वचन में लिखा हुआ नहीं था, ओके? तो हर तरफ से पावर ऑफ गॉड का इंस्ट्रक्शन अलग रहता है और परमेश्वर का आत्मा जो बी एटीट्यूड में चलाता है वो इंस्ट्रक्शन अलग रहता है, ओके? अगर आपको समझो पावर ऑफ गॉड बोलता है ये वचन बोलो, जितने हथियार मेरे हानि के लिए बनाए गए उनमें से कोई सफल नहीं होगा, आप युद्ध में है और परमेश्वर ये वचन आपको बोलने के लिए बोल रहा है, तो बोलो ना, क्या प्रॉब्लम है आपको, ओके? अगर यीशु मसीह का लहू पानी के ऊपर हाथ रख के प्रार्थना करो, यीशु मसीह का लहू है ऐसा बोलो, वो काम करेगा, आप करो, क्या प्रॉब्लम है उसमें, ओके? ऐसा कहीं लिखा हुआ तो नहीं है कि आप उसके ऊपर हाथ रख के प्रार्थना करो, यीशु मसीह का लहू हो जाएगा और फिर आप यूज करो, नहीं। लेकिन यीशु मसीह का लहू हो जाएगा ये विश्वास के द्वारा आपने ले लिया है, तो जरूर वो यीशु मसीह का लहू आपको पवित्र आत्मा बोल रहा है कि वो उसमें से काम करना चाहता है, ओके? इंस्ट्रक्शन दिया है आपको, कीजिए उसको, फॉलो कीजिए आपको, ओके? तो पावर ऑफ गॉड अलग से आपको दिखाई दिया, वो कैसा इंस्ट्रक्शन अलग से देता है और वॉर करने के लिए वो किस तरह से हमारे बंधन को तोड़ता है, क्यों हमको आराधना करने की ज़रूरत है, क्यों बाइबल रीडिंग ये सब कुछ करने की ज़रूरत है, क्योंकि उसमें अट्रैक्ट होता है परमेश्वर का पावर ऑफ पावर, जो सामर्थ्य है परमेश्वर की वो अट्रैक्ट होता है और फिर वहाँ हमारे छुटकारे होने लगते हैं, हमको नए रास्ते से लेकर जाया जाएगा, हमारे लिए परमेश्वर का आत्मा इंस्ट्रक्शंस देगा किस तरह से हमको छुटकारे में बने रहना है, और हमारे बी एटीट्यूड्स की वजह से, यीशु मसीह के चाल चलन की वजह से लोग मसीह में आने के लिए रास्ता प्राप्त करेंगे, ओके? दोनों तरफ से हमको जिंदगी को जीना है, ये दोनों एरिया ऑफ लाइफ को हमको स्ट्रांग बनाना है, मसीही चाल चलन कहाँ पर यूज करना है, पावर ऑफ गॉड कहाँ यूज करना है, ये दोनों चाल चलन को हमको लेके ही चलना है, एक लेना है एक नहीं लेना ऐसा नहीं, दोनों इकट्ठे लेकर चलना है और हमारा रास्ता बिल्कुल चलना ही है, हमको कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, कोई भी हमारे लिए दूसरा रास्ता नहीं, दूसरा ऑप्शन नहीं, हमको चलना ही है, ओके? प्रभु हम सबके साथ बना रहे, आमीन।